الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورہ بنی اسرائیل جس کا دوسرا نام الاسراء ہے اس کی ابتدائی آیت آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے۔ پاکستان میں آج ماہ رجب کی 27ویں شب ہے اور اس شب میں اہل ایمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن معراج مناتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس رات میں عرش پر بلایا اور اپنا دیدار عطا کیا، تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا معجزہ ہے جس کی یاد مناتے ہیں اہل ایمان اس رات میں جمع ہو کر ذکر سنتے سناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میری حاضری آپ کی تشریف آوری قبول فرمائے۔ واقعہ معراج کوئی افسانہ نہیں ہے، کوئی بنائی ہوئی کہانی نہیں ہے،
بلکہ حقیقی واقعہ ہے۔ اور معجزہ اللہ کا فعل ظاہر اس کے نبی سے ہوتا ہے۔ اللہ تعالی کی شان وہو علی کل شیء قدیر، وہ ہر چاہے پر قادر ہے، جو وہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ تو اللہ تعالی نے اپنے حبیب کو اپنا دیدار عطا کیا، کائنات کی سیر کرائی۔ یہ اللہ تعالی کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک خاص انعام اور خاص برکت ہے۔ ابن یعقوب کو اللہ نے صورت بخشی، ید بیدا کی کلیم اللہ کو نعمت بخشی، ہر کسی کو کوئی عزت کوئی عظمت بخشی، پر میرے سرکار کو بے پردہ زیارت بخشی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کی آنکھوں سے جاگتے ہوئے بیداری کی حالت میں اللہ تعالی کا دیدار کیا۔ قرآن کریم میں بھی یہ واقعہ بیان ہوا، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پورا سفر معراج خود بیان کیا، کہاں سے چلے، کہاں گئے، کس کس سے ملے، کیا ہوا، خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ متعدد صحابہ اور صحابیات سے مرویات ہیں، صحاح میں، دیگر کتابوں میں، اہل ایمان دل و جان سے مانتے ہیں۔ کچھ لوگ سائنس کی بنیاد پر کچھ باتوں کا کہتے ہیں سمجھ نہیں آتی، تو سنیں، بہت کچھ سمجھ نہیں آتا، بہت کچھ نظر نہیں آتا، مگر اس کے ہونے کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ہوا ہے، نظر نہیں آتی، ہوا ہے، سب مانتے ہیں، مگر نظر نہیں آتی۔ کسی کے سر میں درد ہو، وہ درد دکھا سکتا نہیں، جبکہ اس کو یقین ہے کہ درد ہے۔ تو اگر اس طرح بات کی جائے تو کتنے پہلو ہیں، اور میں آپ کے سامنے سائنس کے حوالے سے بہت سی باتیں کر چکا ہوں، سنا چکا ہوں۔ جن لوگوں نے وہ تقریر سنی ہے یا اس کی ریکارڈنگ موجود ہے وہ سن سکتے ہیں۔ آج سائنس ابھی اس مقام پر نہیں پہنچی جہاں روحانیت پہنچی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے سائنس کوئی چیز نہیں۔ ہم سائنس کا انکار نہیں کرتے، سائنس ہے، یہ نہیں کہ سائنس مطالعہ کائنات کو ہی کہتے ہیں، کائنات کی کھوج کو کہتے ہیں۔ تو جتنا بھی کھوجیوں نے کھوجا ہے، تحقیق کی ہے، وہ بہت تھوڑی ہے، اللہ کی قدرت بہت بڑی ہے۔ اس کا گھیراؤ احاطہ کیا جا سکتا نہیں، سائنسدان بھی عاجز ہیں۔ تو جو لوگ کہتے ہیں اب چاند دو ٹکڑے ہوا، ایک حقیقت ہے، ڈوبے ہوئے سورج کو نبی نے لوٹایا، ایک حقیقت ہے، پتھروں نے کلمہ پڑھا، ایک حقیقت ہے، پہاڑی سے زندہ اونٹنی نکلی، یہ ایک حقیقت ہے۔ تو انکار کرنے والوں کو کوئی بہانہ چاہیے ہوتا ہے، وہ مانے یا نہ مانے، معراج کا واقعہ ایک حقیقت ہے جس کا انکار ہو سکتا نہیں۔ تو جو کرتے ہیں وہ ان کا معاملہ۔ قرآن کریم میں بیان ہو گیا تو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک کے بیان کا اگر کوئی انکار کرے گا تو وہ مومن نہیں رہے گا۔ اس سے آگے کے بیان کا جو انکار کرے وہ گمراہ ہے، کیونکہ حدیث، احادیث مشہورہ، صحیحہ، متواترہ سے، مصدقہ سے ثابت ہے۔ اب اس کے بعد بھی اگر کوئی انکار کرتا ہے تو یہ اس کی عقل کا، فہم کا قصور ہے،
ईमान वाला इनकार नहीं करता। ये मैंने मुख्तसरन आपके सामने बात की। मैं कुरान और हदीस के मुताबिक इंशाअल्लाह आपके सामने इस वाक़े को बयान करूँगा। अल्लाह ताला मुझे हक़ बयान करने, हम सबको हक सुनकर उसको कबूल करने, उस पर अमल करने और उस पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाकी है उसको, पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई, लैलन रातों रात, ये पूरी रात का वाक़या नहीं है, रात के मुख्तसर हिस्से का वाक़या है, तनवीन है, और ये तनवीन इशारा कर रही है कि ये पूरी रात का वाक़या नहीं है। कहाँ से कहाँ तक? मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा, मस्जिद हराम खाना काबा बैतुल्ला से मस्जिद अक्सा तक, या मस्जिद अक्सा की तरफ। कौन सी मस्जिद अक्सा? अल्लज़ी बारकना हौलहू, वो मस्जिद अक्सा जिसके गिरदा गिर्द इर्द गिर्द अतराफ में हमने बरकतें रखी हैं। क्यों ले गए? लिनुरियहू मिन आयातिना, ताके अपने उस अब्दे मुकद्दस को अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। इन्नहू हुवस्समीउल बसीर, बेशक वो सुनने वाला देखने वाला। हु की जमीर, जमीर जब मालूम नहीं होता, जब तक मरजा मालूम ना हो कि किसकी तरफ लौट रही है, किसकी बात हो रही है, तो हु की जमीर अगर अल्लाह की तरफ तो अल्लाह सुनने देखने वाला, और अगर नबी की तरफ तो माना होगा कि नबी अल्लाह को सुनने देखने वाला। मैं कहूँगा दोनों बातें सामने रख लें, अल्लाह नबी को देखने सुनने वाला, नबी अल्लाह की अता से अल्लाह को देखने सुनने वाला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का ये मेराज का बयान मैंने कुरान से सुनाया। इसमें तीन मंजिलें हैं, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, उसके बाद आसमानों तक, और फिर काबा कौसैन। कौस कहते हैं आधे दायरे को, कौसैन दो दायरे हो गए, आधा इधर से आधा उधर से, पूरा दायरा बन गया, बल्कि और ज़्यादा करीब। तो वो काबा कौसैन की मंजिलों तक का बयान। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम अल्लाह की आता से तीन शाने रखते हैं, एक शाने बशरी है, एक शाने नूरी है, और एक शाने हक्की है। मस्जिद अक्सा तक शाने बशरी का जहूर था, वहाँ से आगे आसमानों तक शाने नूरी का जहूर था, और सिदरा से आगे शाने हक्की का जहूर था। मैं अगर एक एक बात की तफसील में गया बड़ा वक्त लग जाएगा, मुख्तसरन कुछ बातें। पहली बात तो ये कि लफ्ज़े सुबहान के माना है पाक। आप कहते हैं सुबहान अल्लाह, तो माना क्या है? अल्लाह ऊंची कहिएगा, पाक है। जब ये मानते हैं, यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला पाक है, तो लफ्ज़े सुबहान से इस वाक़े का बयान शुरू हुआ। इस लफ्ज़े सुबहान ने हर एतराज़ का जवाब दे दिया।
ये बात वाज़े कर दी कि वो ले जाने वाला अल्लाह ताला है, वो हर कमज़ोरी से, मजबूरी से, माजूरी से पाक है, उसको किसी तरह कोई रुकावट, कोई परेशानी, कोई कमज़ोरी नहीं। वो ले जा सकता है, ले जाने पर कादिर है, उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। तो अल्लाह ने लफ्ज़ सुबहान से इस वाक़े का बयान करके तमाम सवालों का जवाब दे दिया कि जी कैसे गए, बशर होकर अर्श पर कैसे चले गए, कुराए नार बड़ा गर्म है उस जोन से कैसे गुजरे, कुराए जमहरीर बहुत ठंडा है उससे कैसे गुजरे, ऑक्सीजन के बगैर कैसे रहे, क्या हुआ। ये जितने सवाल हैं कि थोड़े से वक्त में इतना लंबा सफ़र कैसे हो गया, तो ये आपके जहन में आने वाले हर सवाल का जवाब लफ्ज़ सुबहान में मौजूद है कि ले जाने वाला अल्लाह है और वो पाक है। अब अल्लाह को मानने वाला कोई एतराज़ नहीं करेगा, और जो अल्लाह को नहीं मानता उसके लिए कुछ भी हम कह लें वो कबूल नहीं करेगा, तो हमारा उससे कोई झगड़ा नहीं। वो आज साइंस को देख ले तो साइंस बता रही है कि इंसान के कब्ज़ा व कुदरत में कितनी चीज़ें आ चुकी हैं, तो फिर कुदरत की शान उसको समझ लेनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया, इस इंसान ने कितनी ताकत हासिल कर ली, तो जो देने वाला है उसकी ताकत कितनी होगी। लेकिन जो समझना ना चाहे उसके लिए कोई इलाज नहीं है। तो आपने ये सुन लिया। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावा जाने का नहीं किया, दावा अल्लाह ताला ने ले जाने का किया है। नबी पाक भी दावा फरमाते तो हर मुसलमान यही कहता कि मैं मानता हूँ और तस्दीक करता हूँ, आमन्ना व सद्दकना, कि हम मानते हैं और तस्दीक करते हैं। लेकिन दावा नबी पाक ने नहीं किया। अल्लाह ताला कादिर व कदीर, अलीम व खबीर, सब कुछ जानता है। वो जानता था कुछ लोग एतराज़ करेंगे, अल्लाह को पसंद नहीं कि उसके हबीब पर कोई एतराज़ करे। अल्लाह ने गोया क्या फरमाया, महबूब दावा तू आने का ना कर, दावा मैं ले जाने का करता हूँ, ताकि किसी को एतराज़ करना हो तो मुझ पर करे, और जो मुझ पे करेगा फिर मैं जानूं और वो जाने। और अल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, तो अल्लाह ने दावा किया है ले जाने का, और अल्लाह हर शय की ताकत रखता है, जिसको चाहता है उसकी कुदरत रखता है, तो ले जा सकता है या नहीं ले जा सकता है कोई शुबे की गुंजाइश नहीं है। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों याद रखें, अल्लाह ताला ले गया, कहाँ ले गया, वहाँ ले गया, जहाँ वहाँ कहाँ ही खत्म हो गया। अल्लाह, हम अहले सुन्नत व जमात कुरान और हदीस पर यकीन रखते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैर कराई, अर्श पर बुलाया। एक बात कह दूं, आपके वतन में कोरोना की वबा का जोर है, कह रहे हैं तीसरी लहर आ रही है, अगर आप लोगों के पास मास्क मौजूद हैं तो पहन लीजिए, एहतियात कर लीजिए, आपको भी आसानी होगी और दूसरों की भी हिफाजत होगी। दुरूशी पढ़ लें मरतबा, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूदी वल करम व आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लम। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों,
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ले गया, अगर ये वाकया मेराज ना होता, ईसाई नसारा क्रिश्चियन एतराज करते कि हमारे नबी ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जिंदा आसमानों पर उठाया, अल्लाह उनको जिंदा आसमानों पर ले गया, तुम्हारे नबी तो कहीं गए नहीं, वो एतराज कर सकते थे। यहूदी एतराज कर सकते थे कि मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कलाम फरमाया कोहे तूर पर, तुम्हारे नबी से तो अल्लाह ने कलाम नहीं किया, तो फिर वो उनको एतराज का मौका मिलता। अल्लाह ने गोया क्या फरमाया, प्यारे मूसा को हे तूर पर आकर कलाम करते हैं, ईसा को मैंने जिंदा आसमानों पर उठाया, तुझे सारी कायनात से बुलंद करूंगा, कलाम भी करूंगा, दीदार भी अता करूंगा, ताकि पता लग जाए कायनात को जो मेरे हबीब की शान है वो किसी और की नहीं। मेराज अर्श खास कमाले मुहम्मदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात में से ये बहुत बड़ा मोजज़ा। मेरे नबी पाक का सबसे बड़ा मोजज़ा कुरान है, कुरान के बाद ये मेराज। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कुछ सफ़र बड़ी अहमियत रखते हैं, मसलन हिजरत का सफ़र, मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए, ताइफ़ का सफ़र बड़ा अहम, और उससे सबसे ज़्यादा अहम ये सफ़र मेराज है। एलाने नबुवत को 11 या 12 बरस गुजरे हैं, बाज़ रिवायतों में 11 हैं और बाज़ रिवायतों में 12। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा विसाल फरमा गईं, प्यारे चचा अबू तालिब वो दुनिया से चले गए। उस साल को गम का साल कहा गया, आमुल हुज़्न यानी गम का साल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये दोनों हस्तियाँ ज़ाहिरी तौर पर बड़ा सहारा थी, हालांकि उनके लिए तो सबसे बड़ा सहारा अल्लाह ताला, ये ज़ाहिरी तौर पर सहारा थी, रफाकत करने वाली ये दोनों हस्तियां चली गईं तो गम था। अल्लाह ने अपने हबीब के गम को दूर किया और वो शान अता की जो मिसाली है। अल्लाह ताला ने हुजूर को वो खुशी, वो शान, वो मर्तबा, वो दर्जा अता किया जिसका जिक्र आज हम सुन सुना रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मेराज जिस्म के साथ जागते हुए हुई। मेरे जुमले याद कर लें, जिस्मानी और जागते हुए, दोनों बातें आपसे कहलवाऊंगा। ये मेराज जिस्मानी, कहिएगा जिस्मानी और जागते हुए, ये ख्वाब का वाकया नहीं है, और ये रूहानी मेराज नहीं। रूहानी मेराज तो मेरे नबी को हर वक्त होती थी, कौन सा लम्हा था जब नहीं होती थी, रूहानी मेराज तो हर वक्त थी, ये जिस्मानी मेराज और जागते हुए। आज जो वो लोग हैं कहते हैं नहीं ये ख्वाब का वाकया है, अगर ये ख्वाब का वाकया होता तो अबू जहल एतराज ना करता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस तशरीफ लाकर जब आप हरम में आए, अबू जहल को ये बात सुनाई, सबसे पहले हजरत उम्मे हानी को सुनाई थी, फिर अबू जहल को सुनाई कि मैं रातों रात मस्जिद अक्सा गया, वहां से आसमानों पे गया और वापस भी आ गया। जब हुजूर ने ये कहा तो उसको पता था कि ये इससे पहले मस्जिद अक्सा की तरफ नहीं गए हैं,
और अगर कोई जाए मक्का से तो एक महीने पैदल जाने में लगता था, एक महीना आने में लगता था। और ये कह रहे हैं मैं रातों रात गया, तो उसने एतराज किया, अगर ख्वाब का जिक्र करते तो ख्वाब तो वो भी देखता था, उसको भी ख्वाब आते थे जैसे कैसे आते होंगे, तो ख्वाब का वाकया होता तो अबू जहल एतराज न करता। उसने एतराज किया तो ये जो आज कह रहे हैं कि ख्वाब का वाकया है, तो फिर इनको अबू जहल से सबक सीख लेना चाहिए, उससे पूछ लेना चाहिए, वो एतराज कर रहा है। दूसरी बात, बुराक क्यों आया? अगर ख्वाब में होनी थी ये बात तो फिर बुराक क्यों भेजा गया, बुराक क्यों आया? ये इतनी बातें हैं जो बताती हैं कि ये ख्वाब का वाकया नहीं। अच्छा, आप लोग जितने इस मस्जिद में मौजूद हो, जो आते हैं जुमा में पांच नमाजों में, इसके अलावा आप ये बताएं, जब आप आते हैं तो आप आके मस्जिद के पंखे गिनते हैं? आवाज लगाएं, खिड़कियां, पिलर, दरवाजे, नई बल्ब आप नहीं गिनते, क्योंकि आप कहेंगे मैं नमाज पढ़ने आया हूं, कुरान पढ़ने आया हूं, इबादत करने आया हूं, ये मस्जिद की चीजें गिनने नहीं आया। अबू जहल ने सवाल कर दिया, जब वो दूसरे लोगों को बताया, सवाल कर दिया, अगर यही बात है कि आप गए हैं तो आप बताइए मस्जिद अक्सा का रुख किस तरफ है, दरवाजे किस तरफ हैं, दरवाजों का रुख किस तरफ है, खिड़कियां कितनी हैं। उन्होंने ये सवाल कर दिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा सकते थे कि मैं वहां मस्जिद में गया था, मैंने दरवाजे नहीं गिने, मैं तो वहां गया, इमामत कराई और आगे चला गया। अगर हुजूर ये कहते तो वो कहते गए ही नहीं है। अब उन्होंने कर दिया सवाल, नबी पाक जवाब न देते तो उनको फिर एतराज का मौका मिलता। इधर काफिरों ने किया सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सवाल हुआ, आपने सोचा कि क्या जवाब दूं, अल्लाह ने जिब्रील को हुक्म दिया मस्जिद अक्सा मेरे नबी के सामने रख दो। उन्होंने मस्जिद सामने रख दी, काफिर पूछते जाते हैं, नबी जवाब देते जाते हैं। ये बात भी वाजे हो गई। तो पता क्या चला कि ये जिस्मानी है, रूहानी रूहानी मेराज तो हर वक्त थी, ये खास तौर पर जागते हुए जिस्म के साथ। और अरबी जानने वाले जानते हैं बेअब्दी ही फरमाया कुरान में, और अब्द का इतलाक, इतलाक का मतलब बोला जाना, यानी अब्द किसको बोला जाता है, रूह माल जसद, जिस्म और रूह का मिलाप है आप में, उस पर बोला जाता है अब्द का लफ्ज। तो पता ये चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के अब्द मुकद्दस हैं, और ये जिस्म के साथ हुई है, जिस्मानी मेराज है, ये रूहानी या ख्वाब का वाकया ऊंची कह दीजिए नहीं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, तवज्जो फरमाइए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ने बिनबी ही नहीं फरमाया, बेहबीब ही नहीं फरमाया, बेरसूल ही नहीं फरमाया, बेअब्दी ही फरमाया। क्या मतलब? ये मेराज, ये बुलंदी, ये ऊंचाई, ये शान, ये उलुव जो नबी को मिला है, तो ये उनकी अब्दियत का सिला है, ये उनकी अब्दियत की शान है। रिसालत और नबूवत की शान का जिक्र तो बाद में होगा, ये मकाम उनकी अब्दियत का। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्द हैं, कब से हैं, जब कुछ नहीं था तब से हैं। तो वो अल्लाह की इबादत कब से कर रहे हैं, जब से हैं, और कब से हैं, वो सारी कायनात से पहले से हैं। तो उन्होंने इबादत और तवाज़ो अल्लाह की सबसे ज्यादा की है, अल्लाह ने बुलंद भी सबसे ज्यादा किया है। अल्लाह
ये पंखा भी बंद कर दें। कितना बुलंद किया है, कितना ऊंचा किया है, अल्लाह वहां ले गया जहां वहां कहां ही खत्म हो गया। मकान अर्श तक है, अर्श के ऊपर कोई मकान मकान, इसलिए उसको ला मकान कहते हैं। क्या कहते हैं? क्योंकि वहां कोई मकान नहीं। तो हुजूर ला मकान में गए, कहां गए? पता चला वो मकान के मोहताज नहीं, मकान के बगैर भी रहे। और खुलासा कर दूं, बहस लंबी ना करूं, मेरा नबी सिर्फ रब का मोहताज है, बाकी सब मेरे नबी के मोहताज है। आला हजरत ने भी तर्जमानी फरमाई, वो नबी है जिसके हैं ये मकान, वो खुदा है जिसका मकान नहीं। तो हुजूर ला मकान में गए, लोग हैरान हैं कि मकान में रहने वाला ला मकान कैसे चला गया। और मैं हैरान हूं, वो अल्लाह के जलवों में रहने वाला 63 बरस यहां कैसे गुजार गया। इन्हें जाने पे ताज्जुब है, मुझे उनके यहां रहने पे ताज्जुब है। बहरहाल ये बातें अहले इल्म के दरमियान बड़ी तवील हैं, किताबें इस पर लिखी, जिस्मानी मेराज पर, अब्दियत मुकद्दसा पर, अल्लाह के दीदार पर। अब अगला सवाल आता है कि क्या अल्लाह को देखा जा सकता है? कुरान कहता है ला तुदरिकुहुल अबसार वहुवा युदरिकुल अबसार। ये कुरान की आयत है। अरबी जानते हो तो इदराक अरबी का लफ्ज है, जिसके माने पूरा पूरा घेर लेना। इदराक के क्या माने हैं? पूरा पूरा घेर लेना। मेरे दाएं बाएं सामने जितने भी लोग बैठे हैं, मैं मेरी आंख उनको घेर रही है, कहां से शुरू हो रहे हैं, कहां तक है, सर कहां है, पांव कहां है, जिस्म चौड़ा लंबा मोटा नजर आ रहा है या नहीं आ रहा, पूरा पूरा मेरी आंख उनको घेर रही है। अल्लाह को कोई आंख घेर नहीं सकती। इदराक के क्या माना हुए? ला तुद्रिकुहुल अबसार, कोई आंख अल्लाह का इदराक कर सकती? ऊंची कह दे, ये हम मानते हैं। हम पूरा पूरा घेर लेने की बात तो कर ही नहीं सकते, क्यों कि अल्लाह की ना कोई इब्तिदा है, ना कोई इंतहा है, ना उसका जिस्म, ना जिस्मानियात, वो इन चीजों से पाक है। हम रोयत मानते हैं, रोयत के माने दीदार के हैं, देखने के हैं, घेर लेने के नहीं है। बात समझ में आ गई होगी, मैं मजीद वाजे करूं। अल्लाह ताला को ख्वाब में देखने वाले बहुत हैं, आप भी देख सकते हैं। हमारे इमाम आजम सैयदना नौमान बिन साबित अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने 360 मर्तबा ख्वाब में अल्लाह को देखा है। आपको भी दीदार हो सकता है, नूर है अल्लाह, आपको दीदार हो सकता है। ख्वाब में अल्लाह जिसको चाहे दिखा दे। सर की आंखों से सिवाय हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी ने अल्लाह को नहीं देखा। मैं फिर कह रहा हूं, हम रोयत मानते हैं, दीदार मानते हैं, इदराक नहीं मानते। कोई आंख अल्लाह को पूरा पूरा घेर सकती नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला के लिए हम जिस्म ही नहीं मानते। इसी से बात वाजे हो जाती है।
अब सवाल पैदा होता है कि अल्लाह को देखा जा सकता है या नहीं, इस पर आइए कुरान से बात करते हैं। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह के बड़े प्यारे नबी, उनका लकब है कलीमुल्ला। कलीमुल्ला का मतलब अल्लाह से कलाम करने वाले। घर से सफ़र करते हैं, पैदल चल के कोहे तूर पर जाते हैं, 40 रोज़े रखते हैं, अर्ज करते हैं, रब्बी अरिनी अंजुर इलैक, ऐ मेरे रब मुझे अपना आप दिखा, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। नबी सवाल कर रहे हैं, नबी नबी। अब मैं बहस करूं तो ये कि नबी किसी गलत चीज का सवाल नहीं करते, फिर इस तरफ जाऊं उस पर दलाइल कायम करूं और फिर आपसे। हजरत मूसा सवाल कर रहे हैं, अल्लाह क्या फरमाता है, काला लन तरानी, ऐ मूसा तुम देख सकते नहीं, तुम देख नहीं सकते। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया मैं दिखाता नहीं, अल्लाह ने ये नहीं फरमाया मुझे कोई भी नहीं देख सकता, ना लन ओरा है, लन लन यारानी है, फरमाया तुम नहीं देख सकते। इस सवाल के जवाब में ये कि तुम नहीं देख सकते, ये वाजे हो गया कि कोई देख सकता है। कौन देख सकता है, जिसको रब दिखाना चाहे। समझ आ गई बात की, अल्लाह ये फरमा देता कि मैं तो देखा ही नहीं जा सकता, मैं देखने में आ ही नहीं सकता, मगर अल्लाह ने ऐसा हजरत मूसा से फरमाया, वाला किन इंजुर इलल जबल, पहाड़ की तरफ देखो। सामने पहाड़ था, उसकी तरफ फरमाया देखो, फइन इस्तकर्र मकानहू फसौफ तरानी, अगर ये पहाड़ अपनी जगह कायम रहा तो तुम भी देख लोगे। समझदार लोग बैठे हैं, ईमान से बताएं, पहाड़ का अपनी जगह कायम रहना मुमकिन है या नहीं? आप कह रहे हैं है। तो जब ये बात आपने मान ली कि पहाड़ का अपनी जगह कायम रहना मुमकिन है, तो फिर ये बात भी साबित हो गई कि अल्लाह को देखा जाना भी मुमकिन है। क्यों? कि अल्लाह ने अपने दीदार को, अपनी रोयत को इस्तिकरारे पहाड़, इस्तिकरारे जबल, पहाड़ के कायम रहने के साथ मौलक फरमा के बयान किया कि अगर ये पहाड़ कायम रहा तो तुम देख लोगे, और पहाड़ का अपनी जगह कायम रहना मुमकिन, तो पता चला अल्लाह को देखा जाना भी मुमकिन। मगर कौन देख सकता है, जिसको अल्लाह ताला दिखाए, कोई खुद से देख सकता नहीं। यहां एक मोहब्बत का नुक्ता सुना दूं, जिसकी समझ में आ गया उसको और दलील नहीं चाहिए होगी। अल्लाह ताला के नाम बहुत ज्यादा हैं, तो नामों के मज़ाहिर कायनात में चीज़ें भी बहुत ज़्यादा हैं, अस्मा के मज़ाहिर। अल्लाह के अफ़ाल बहुत ज़्यादा हैं, तो उसके अफ़ाल के मज़ाहिर भी ज़्यादा हैं। अब कौन कौन सी चीज़ उस लिस्ट में आती है वो बयान करूँगा, तो फिर एक लंबी तफसील हो जाएगी। अल्लाह की सिफात ज्यादा हैं, तो सिफात के मज़ाहिर भी ज्यादा। तो सिफात के मज़ाहिर अंबियाए किराम, तो अल्लाह की सिफात ज्यादा हैं, उनके मज़ाहिर भी ज्यादा हैं। अल्लाह की ज़ात एक है, अल्लाह की ज़ात,
जोर से कहिए, सिफात ज्यादा, नाम ज्यादा, काम ज्यादा, मगर जात एक है। नाम ज्यादा तो नामों के मजाहिर ज्यादा, काम ज्यादा तो कामों के मजाहिर ज्यादा, सिफात खूबियां ज्यादा तो उनके मजाहिर ज्यादा। जात एक है तो जात का मजहर मोहम्मद मुस्तफा भी एक है। हुजूर है मजहर जात, मूसा अलैह सलाम है मजहर सिफात। तो नुक्ता प्यारा क्या है कि मजहर सिफत होकर जात का सवाल कर बैठे। अल्लाह ने फरमाया मुझे देखेगा तो मेरी जात का मजहर देखेगा। मूसा तू मेरी जात का मजहर नहीं, तू मेरी सिफत का मजहर है। ये अगर समझ आ गई हो बात तो इसमें बहुत बड़ा नुक्ता, बड़ी गहराई और गहराई। अल्लाह ताला सीना खोल दे तो बात समझ आ जाएगी। पता क्या चला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हैं कि अल्लाह ताला ने उनको ये रुतबा अता किया जो किसी और को नहीं मिला। हज़रत मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह ने फरमाया पहाड़ की तरफ देखो, उन्होंने देखा। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल, अल्लाह ताला ने रब इसमें सिफत तजल्ला, अल्लाह ने सिफत की तजल्ली जाहिर की पहाड़ पर। रब इसमें सिफत है, सिफत की तजल्ली। तजल्ली असर को कहते हैं, एक होती है चीज और एक उसका असर। ये समझाने के लिए कह रहा हूं, अल्लाह ने अपनी सिफत की तजल्ली, सिफत नहीं तजल्ली जाहिर की। हजरत मूसा अलैह सलाम ताब ना ला सके। कुछ लोग कहते हैं वो बेहोश हो गए, मैं बेहोश का लफ्ज नहीं कहना चाहता, वो अज खुद रफ्ता हो गए, ताब ना ला सके। सिफाती तजल्ली देखकर हजरत मूसा का ये हाल है, मेरे नबी ने सिफाती तजल्ली नहीं, सिफत नहीं, ऐन जात को देखा और मुस्कुराते हुए देखा। मूसा जे होश रफ्त बयक जलवाए सिफात, तू ऐन जात मी निगरी दर तबस्मी। ये मेरे नबी की शान है, ये उनका मकाम है, अल्लाह ने उनको अता किया, हम दिलो जान से उसको मानते मानते हैं। लफ्ज़ मेराज लुगत खोलेंगे तो सीढ़ी भी माना मिलेगा, क्योंकि उसी से ऊपर जाते हैं। उरूज है, एराज है, क्या मतलब? हुजूर को अल्लाह ने ऊंचा किया। अल्लाह ने कितना ऊंचा किया? सारी कायनात नीचे, मेरे नबी के कदम ऊंचे। इतना ऊंचा किया, बलगल औला बिकमाली, वो अपने कमाल के साथ बुलंदियों तक गए। कहाँ तक गए कि सारी बुलंदियां खत्म हो गईं, अल्लाह वहां ले गया। तो ले जाने वाला अल्लाह ताला। आपने सुन लिया, हमारे साइंस बहुत से मसले हल कर देती है, मगर मैं पूरी इस मौजू पर तकरीर चूंकि कर चुका हूं, इस वक्त साइंस की बातों को नहीं दोहरा रहा, वरना पूरा मतन मौजूद है। अब थोड़ा सा सिर्फ इतना कह दूं, ये जो आज साइंस के मतवाले हैं, इनका बयान है कि इंसान की बनाई हुई बिजली, बर्क, अरबी में क्या कहते हैं, बर्क, बिजली, कहरबा, इसकी रफ्तार का ये आलम है एक सेकेंड, एक सेकेंड। अब इस एक सेकेंड के भी एक अरब से ज्यादा टुकड़े किए जा चुके हैं। नैनो सेकेंड कितना होता है, और फिर उसका वो दूसरे उन्होंने निकाले, वो भी मैं आपको सुना चुका हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को समझने के लिए साइंस का बयान सुन लो। 186,284 मील,
इसके आप किलोमीटर बनाएंगे तो शायद 3 लाख के करीब हो जाएंगे। अगर है किसी के पास कैलकुलेटर तो बना के देख ले। 186,284 मील एक सेकंड में ये बिजली सफर करती है, इंसान की बनाई हुई बिजली एक सेकंड में इतना सफर करती है। अगर आपकी रफ्तार उसके मुताबिक हो जाए तो वक्त आपके लिए कोई चीज नहीं होगा, जिस वक्त आप जाएंगे उसी वक्त में वापस भी आ जाएंगे, क्योंकि आप बिजली की रफ्तार से होंगे। जरा इसको साइंस वाले समझ लें, इंसान की बनाई हुई बिजली एक सेकंड में 186,284 मील एक सेकंड में सफर करती है। तो नबी के लिए जो सवारी आई थी वो तो बुर्राक था, ये तो बर्क की रफ्तार है, बुर्राक की कितनी होगी। और हदीस शरीफ के मुताबिक बुर्राक की रफ्तार का आलम कि जहां उसकी निगाह की इंतहा वहां उसका पहला कदम। आप समंदर के किनारे चले जाएं तो आपकी आंख आसमान और समंदर को मिलता हुआ देखती है या नहीं, पूछ रहा हूं। और अगर आप सफर करके जाएं तो वो कितना होगा, पूछ रहा हूं, बहुत ज्यादा होगा। नजर तो आपको आपकी इतनी सी आंख देख रही है। अच्छा, नहीं ऊपर देखें तो आसमान नजर आता है या नहीं, ऊंची आसमान कितनी दूर है। आपकी आंख इतना देख रही है, उस बुराक की आंख जहां तक देखती थी वहां उसका पहला कदम होता था। वाजे रहे, ध्यान से सुन ले, ये बुराक की रफ्तार है। किसकी, किसकी, नबी की रफ्तार नहीं है ये नबुवत की रफ्तार नहीं है। नबुवत की रफ्तार के लिए तो कोई पैमाना है ही नहीं, कोई नाप ही नहीं सकता। नबी, अरे मेरा आपका ख्याल सेकंड से पहले अर्श पे चला जाए, हमारी सोच चली जाए, तो ये ख्याल हमारे अंदर किसने रखा है, उसने ताकत परवाज की किसने दी है, तो उसने अपने नबी को कितनी ताकत दी होगी। अब मैं यहां जमीन पे हूं, मेरे कदम कहाँ हैं, जमीन पर है ना। आप कहेंगे तख्त पर है, तो तख्त किसके ऊपर है, जमीन पर। मेरे कदम यहां जमीन पे हैं और मैं उसकी बात कर रहा हूं जिसके कदम अर्श पर, जिसके कदम। तो बोलो कोई हम पैमाने से नाप सकते हैं, उनकी शान को जान सकते हैं। तो जब बर्क की इतनी रफ्तार तो बुर्राक की कितनी रफ्तार। और फिर जरा आप सुन लें, साइंस वालों से कहें सिदरा तक का फासला नाप दें। बस लोगों ने 50,000 साल लिखा है, कितना ऊंची कहिएगा, मैं अपने हिसाब से कहूं तो 8,000 साल। रिवायत वो भी है, रिवायत वो भी है, चलो कम मान लेते हैं, 50,000 तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। कोई आदमी पैदल चले तो 50,000 साल लगे, दूसरी रिवायत के मुताबिक 8,000 साल लगे। जिब्रील सिदरा पर रहता है, कहां रहता है, सिदरा पर। जमीन पर वो आता है पलक झपकने से पहले, पलक झपकने से पहले वो जमीन पर आ जाता है। 8,000 साल या 50,000 साल का फासला वो पलक झपकने से पहले तय करता है। तो जिसके नूर से बने हुए जिब्रील की ये रफ्तार है, मेरे उस नबी की रफ्तार कितनी होगी। जो नमाज पढ़े तो जन्नत सामने हो, जो नमाज पढ़े तो वो 8,000 साल के फासले पे जन्नत नबी के सामने। मैं इसको जितना बयान करता जाऊं आप सुनते जाएंगे, हैरान होते जाएंगे। याद रखें, मेरे नबी की शान को मेरे रब के सिवा पूरी तरह कोई जानता नहीं।
न हलीमा भेद खुला है ये, न मकाम चूनो चरा है ये, तू खुदा से पूछ वो कौन थे तेरी बकरियां जो चरा गए। लोगों ने हजरत अलीमा की बकरियों के पीछे चलते हुए देखकर गुमान कर लिया कि हमारे जैसे हैं। नहीं नहीं, उन जैसा तो हो सकता भी नहीं, क्योंकि वो आखिरी नबी हैं। अब कोई और उन जैसा नहीं हो सकता। मेरे नबी की शान बहुत बुलंद है, बहुत बुलंद है, बहुत बुलंद है। समझ आ गई बात? मैंने कहा ना, जितना फैलाता जाऊंगा बात फैलती जाएगी। मैंने उसका भी जवाब आपकी समझ के मुताबिक दिया। हालांकि नबूवत की रफ्तार, फिर ये सारा नूरानी सफ़र ये हुजूर ने किया। अब उसके कई जवाब हैं कि जी थोड़ी सी देर में कैसे हो गया। अब देखें जी, चले हैं मक्का से मदीना, रुके हैं वहाँ, दो रकत पड़ी है। वहाँ से चले हैं मदीन, रुके हैं वहाँ, दो रकत पड़ी है। फिर वहाँ से चले हैं बैतुल लहम, वहाँ रुके हैं, दो रकत पड़ी है। ये रास्ते में रुकते हुए जा रहे हैं, नमाज़ पढ़ते हुए जा रहे हैं। फिर मस्जिद अक्सा पहुँचे हैं, नबियों से मुलाकात हुई है, नमाज़ पढ़ाई है, जलसा हुआ है। उसके बाद आसमान पर गए, पहले आसमान की सैर की, 500 साल का फैला हुआ आसमान, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवां, छठा, सातवां, फिर बैतुल मामूर गए, फरिश्तों को नमाज पढ़ाई, फिर उसके बाद सिदरा गए, जन्नत में तशरीफ ले गए, जन्नत की सैर की, फिर उसके बाद आगे 70,000 पर्दे, कितने, जमीन से लेकर सिदरा तक जितना फासला, इतना ही फासला एक एक पर्दे के दरमियान, इससे ज़्यादा भी लिखा हुआ रवायतों में मिलता है। फिर उसके आगे कितना फासला, वो हिजाबात अजमत, फिर अर्श पर तशरीफ ले गए। ये सारा सफ़र हुआ। वापस आए तो जंजीर भी हिलती रही, बिस्तर भी रहा गर्म, एकदम में सरे अर्श गए, आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। इतना लंबा सफ़र, कुंडी हिलने को लोगों ने हिला के देखा कितनी देर तक हिलती है, उन्होंने सेकंड और मिनट गिन लिए। पानी चलाया वुजू का, देखें कितनी देर चलता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा 1.25 मिनट का वाल को मिला कि 1.25 मिनट कुंडी हिल सकती है या पानी चल सकता है, बिस्तर की गर्मी कितनी देर तक रह सकती है। हुजूर गए और आए, वुजू का पानी उसी तरह चल रहा है, कुंडी हिल रही है। इस दौरान इतना लंबा सफ़र कैसे हो गया? वो मेरी आपकी सोच के मुताबिक है ना, कि हम परेशान हैं, हैरान हैं। जो रब ले गया वो वक्त रोक सकता है या नहीं, पूछ रहा हूं। और अगर ना भी रोके तो उसके यहां वक्त और पैमाने क्या हैं, यहां के पैमाने क्या हैं, फर्क है या नहीं? आइए कुरान से दो बातें करता हूं, जिनकी समझ में नहीं आए वो सुन लें। कहेंगे इधर उधर से बात नहीं, कुरान से। जो लोग यहाँ जुमा पढ़ते हैं उनको पता है मैं कुरान की तफसीर बयान करता हूँ। 20वें पारे तक पहुँचे हुए हैं हम। सूरतुल कसस का बयान शुरू हुआ है, सुने तवज्जो से। कुरान में दो वाकयात हैं। पहला वाकया अस्हाबे कहफ कहते हैं गार को, पहाड़ के दरमियान या पहाड़ की कोई भी चट्टान जो अंदर से खाली हो, एक जाने का रास्ता हो, उसको गार कहते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं, मानने वाले 7 आदमी हैं, 8वां उनका कुत्ता, बयान कुरान में मौजूद। बादशाह था दकियानूस, उसने अपने आप को सजदा करवाना चाहा। ये मुसलमान थे, इन्होंने सजदा करने से इनकार कर दिया। उसने एक रात की मोहलत दी, या तो सजदा करो वरना मरने के लिए तैयार हो जाओ।
ये रातों रात वहां से निकले कि इसकी सल्तनत में से निकलते हैं, जान भी बचाएंगे ईमान भी बचाएंगे। सारी रात सफर करते रहे, एक पहाड़ आया, उसकी गार में ये चले गए साथ, और गार के बाहर इनका वो कुत्ता अपने बाजू फैलाकर बैठ गया। कुरान में पूरा वाकया मौजूद। ये वहां जाकर सो गए, रातों रात चलते रहे, सुबह इसलिए कि दिन में कोई इनको पहचान लेगा, पकड़ लेगा तो छुप गए, रात होगी तो फिर सफर कर लेंगे। ये सो गए। जब ये सो गए, इनको जब नींद से इनकी आंख खुली, उठे तो एक दूसरे से पूछने लगे, कालू कम लबिथना, हम यहां कितनी देर ठहरे हैं। उन्होंने कहा, यौमन औ बादा यौम, हम एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा, आधा दिन कह लें, एक दिन या आधा दिन यहां ठहरे हैं। ये बात किनकी हो रही है? असाबे कहफ की। अल्लाह कुरान में बयान फरमा रहा है, सूरह कहफ में देख लेना, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वला बिसूफी कहफिहिम सलासमीअतिन सिनीन वज़दादू तिसअ। उन्होंने कहा हम एक दिन या आधा दिन रहे हैं, अल्लाह फरमाता है वो उस गार में 309 साल रुके। सलासा मिअतिन 300, सिनीना साल, वज़दादू तिसा और उसके ऊपर 9, तो 309 साल। आप अगर जो आजकल आपका ग्रेगोरियन कैलेंडर है, जिसको आप इंग्लिश कैलेंडर कहते हैं, उसमें और उसके 100 साल हो जाएं तो जो दूसरा है उसके 3 साल हिजरी साल ज़्यादा होते हैं, क्योंकि वो 365 दिन का होता है, ये 354 या 55 दिन का होता है। तो 309 साल वो क्या कह रहे हैं, एक दिन या, और अल्लाह क्या फरमा रहा है, तो 309 साल अल्लाह फरमा रहा है। और अल्लाह ही उनका बयान कुरान में फरमा रहा है कि वो कह रहे हैं एक दिन या आधा दिन। नतीजा क्या निकला, जमाने के लिए वो टाइम 309 साल था, उनके लिए अल्लाह ने ऐसा बना दिया जैसे एक दिन या आधा दिन। कुरान से पता चल गया, अल्लाह जिसके लिए चाहे टाइम ज्यादा कर दे, जिसके लिए चाहे। कुरान से पता चल गया। अब जमाने के लिए वो थोड़ा सा टाइम हबीब के लिए ज्यादा कर दिया, बोलो कोई एतराज रह गया? ऊंची और सुने, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम, अल्लाह के नबी हैं, उनके हवाले से ये बात की जाती है। बैतुल मक़दस को बुख्ते नसर जो बादशाह था उसने तबाह कर दिया। हजरत उज़ैर ने कहा, या अल्लाह ये तो सारा शहर मुल्क तबाह हो गया, तू इसको दोबारा कैसे जिंदा करेगा? उनके पास ताज़ा फल, फ्रूट कहते हैं आप, ताज़ा फल, उनका जूस, अरक निकला हुआ, और सवारी के लिए गदा था। जब उन्होंने सवाल किया, या अल्लाह तू इनको दोबारा कैसे, इस शहर को दोबारा जिंदा कैसे करेगा, ये लोग कैसे दोबारा जिंदा होंगे, उन्होंने सवाल कर लिया, अल्लाह ने उज़ैर अलैहिस्सलाम पर नींद को तारी कर दिया। किसको? फअमातहुल्लाहु मिअतामिन सुम्मा बासा, वो 100 साल सोते रहे। कितना अरसा? क्या था उनके पास? ताजा फल और जूस, और साथ में एक जानवर सवारी के लिए। अल्लाह ने उन पर नींद को तारी कर दिया, वो 100 साल सोते रहे। फिर अल्लाह ने उनको उठाया, सुम्मा बासा, अल्लाह ने उनको उठाया, ये भी कुरान में है। अल्लाह ने उनसे फरमाया, कितनी देर सोए हो? कालू कम लबिस, कितनी देर, उनसे पूछा गया कितनी देर, उन्होंने भी यही कहा कि एक दिन या
एक दिन या आधा दिन। अल्लाह ने कितना अरसा सुलाया? कितना अरसा? और वो क्या कह रहे हैं, एक दिन या आधा दिन। अब नबी का बयान है, झूठ की तो गुंजाइश ही नहीं है। नबी कह रहे हैं एक दिन या आधा दिन, अल्लाह फरमा रहा है 100 साल। अल्लाह फरमाता है देखो तुम दोनों की बात को हम साबित करते हैं कैसे, के अपने खाने पीने की चीज को देख लो। फंजुर इला ताअमिका व शराबिका लम यतसन्ना। मुझे बताएं आप लोग मस्जिद गुलजारे हबीब में शबे मेराज में जमा होने वालों, ये बताओ, तवज्जो से बताओ कि आप जितने यहां मौजूद हो, खाने पीने की चीज ज्यादा देर रह सकती है? ऊंची कहिएगा नहीं। उस जमाने में रेफ्रिजरेटर या फ्रीजर वगैरह तो थे नहीं, उनके पास तो वैसे ही था, कोई थर्मास वगैरह भी नहीं थी, वो ज्यादा देर रह सकती नहीं। जो जानवर था वो कुछ दिन गुजार सकता था या नहीं, पूछ रहा हूं। अल्लाह फरमा रहा है तुम कह रहे हो एक दिन आधा दिन, हम कह रहे हैं 100 साल। तो दोनों की बात देख लो, अपने खाने पीने की चीजें देख लो, उनमें बू भी नहीं बदली, उनका मजा भी नहीं बदला, उसी तरह ताजे हैं। वंजुर इला हिमारे का, और फिर अपने गधे की तरफ देखो, उसकी तमाम बोटियां गल गई, हड्डियां उसकी रह गई हैं, सारा कुछ गल सड़ गया। जो 6 दिन 10 दिन महीना गुजार सकता था वो नहीं रहा, जो नहीं गुजार सकता था वो उसी तरह। क्या मतलब? तुम्हारी बात सच्ची के तुम्हें एक दिन या आधा दिन फल देख लो, हमारी बात सच्ची के जानवर देख लो। पता क्या चला? जिसके लिए चाहे अल्लाह टाइम ज्यादा कर दे, जिसके लिए चाहे कम कर दे। कुरान से पता चल गया या नहीं? ऊंची। अब कुछ लोग कहते हैं मेराज में 18,000 साल लगे, कुछ कहते हैं 27,000 साल लगे, कोई कहते हैं 27 साल लगे, कुछ कहते हैं 18 साल लगे। मैंने कहा जितनी बातें कर लो, यहां के लिए वो वक्त थोड़ा था, नबी के लिए अल्लाह ने वक्त को फैला दिया। जिसके लिए चाहा ज्यादा कर दिया, जिसके लिए चाहा, ये उनके लिए जवाब है जो इस तरह सोचते हैं। और अगली बात जो मैं बार बार आपको समझाता हूं, आज आपके मुल्क में कोई खास मुल्क का सदर आ जाए तो आप पूरे शहर में कर्फ्यू लगा देते हैं कि नहीं जी उसकी सिक्योरिटी हिफाजत, कोई ट्रैफिक नहीं चलेगी, कोई बंदे नहीं चलेंगे, सब खाली, बस सिर्फ वही होगा, उसी की हरकत होगी, कोई नहीं होगी। ऐसा होता है या नहीं होता? प्रोटोकॉल। तो आपके यहाँ कोई खास मेहमान आ जाए, आप सब कुछ बंद कर दो, और रब ने अपने हबीब को बुलाया, उसने कायनात ही रोक दी, कोई हरकत नहीं करेगा, बस मेरा हबीब और मैं, बाकी किसी को हरकत की कोई गुंजाइश। और समझा दूं, बार बार समझाता हूं, आपने बात सुनी भी, ये घड़ी पहनी होगी आपने, ये घड़ी जो है ये पहले चाबी होती थी, उसके बाद फिर ये ऑटोमेटिक आ गई, अब क्वार्ट्ज कहलाती हैं, यानी उसमें बैटरी सेल डलता है, ऐसा ही है ना, पूछ रहा हूं। अच्छा जी, ये घड़ी समझ लो एक जिस्म, इसमें से बैटरी सेल निकाल दें तो ये घड़ी चलेगी? क्यों? इसलिए कि वो इस घड़ी की जान है, और जान के बगैर जिस्म हरकत नहीं करता। अच्छा, आपने इतनी बात सुन ली, ये घड़ी बमंजिला एक जिस्म ऐसी है जैसे एक बॉडी जिस्म, उसमें उसकी रूह और जान क्या है? बैटरी सेल। बैटरी सेल सही होगा, उसमें होगा तो वो चलेगी, वरना नहीं, क्योंकि वो जान है और जान के बगैर जिस्म हरकत नहीं करता। अच्छा जी, अब अगर इस वक्त आप घड़ी में से सेल निकालें तो घड़ी कहां रुक जाएगी? जो वक्त है इस वक्त उस पे रुक जाएगी। आप 10 साल के बाद घड़ी में सेल डालेंगे, कहां से चलेगी? वहीं से जहां रुकी थी। बात समझ में आ गई? बिला तशबी
समझने समझाने के लिए ये पूरी कायनात एक जिस्म है, ये पूरी कायनात एक जिस्म है, इसकी जान प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो इस कायनात की जान है। जब इस जान इस कायनात से इस जिस्म से निकली, हर चीज रुक गई, वजू का पानी रुक गया, कुंडे की हरकत रुक गई, बिस्तर की गर्मी रुक गई, मेरे आका तशरीफ ले गए, सैर हो रही है, जितना भी टाइम लग रहा है, जब वो जान वापस आई, जो चीज जहां रुकी थी वहां से फिर हरकत करने लगी। बात समझ में आ गई? मैंने उस तरह भी समझा दिया कुरान से और इस तरह भी समझा दिया। अब असली बात सुन लो, मेरे आका गए, उनको पल भी नहीं लगा और सब कुछ हो गया, पल भी नहीं लगा और सब कुछ हो गया। ये बात उसकी समझ में आएगी जिसको मेराज से हिस्सा मिला हो, मेराज से जिसको और जिसका सीना अल्लाह ने खोल दिया हो, उसको समझ आ जाएगी। बाकी मैंने आपकी समझ के लिए मिसालें दे दी। हम इतनी बात जानते हैं, ये मेरे नबी का मौजज़ा है, और मौजज़ा कहते ही उसको है जो अक्ल को आजिज कर दे। अक्लें आजिज हैं, मेरे नबी की शान बहुत बुलंद है, बहुत बहुत। नबी आज भी ना हो तो ये कायनात हरकत कर सकती? इस कायनात में जान मौजूद है तभी हरकत हो रही है। पढ़ो ना आला हजरत का शेर, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, क्योंकि जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। अरे मियां, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मेराज कराई। मैं मजमून फैलाता जाऊंगा, फैलता जाएगा। मेरे आका अब्द हैं, मेरे आका अब्द हैं, कोई शुबा नहीं, अल्लाह के अब्द मुकद्दस हैं, मगर मेरे तुम्हारे जैसे अब्द नहीं, वो अब्दुहू हैं, अब्दुहू हैं, अब्दुहू। अल्लामा इकबाल जैसा शख्स फरमाता है, अब्द दीगर, अब्दुहू चीज़े दीगर, ई सरापा मुंतजर उ मुंतजर। क्या मतलब? अब्द और होता है, अब्दुहू कोई और ही होता है। अब्द इस इंतजार में है कि अल्लाह राजी हो जाए, और अब्दुहू की ये शान है, अल्लाह चाहता है मेरा ये बंदा राजी हो जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अब्दियत, शान बशरियत, शान नबुवत, ये सब। और फिर अब्द आबिक किसको कहते हैं, अब्द माजून किसको कहते हैं, अब्द अवाब, अब्द मुनीब। मैं एक साल तकरीर में ये सारी बातें भी आपको सुना चुका, दोहरा नहीं रहा हूँ। अब्द आबिक, अब्द माजून, ये जितने भी अब्द की किस्में कुरान में बयान, कितनी किस्म के बंदे, मैं कहता हूँ सारी दुनिया के बंदे जितने भी टोटल सब, उनका एसेंस निकालो, अरक निकालो, अरक निकालो तो नबी बनेंगे। और नबियों में कितने नबी हैं, उनकी शान कितनी है, दर्जे मर्तबे कितने हैं, सारे नबियों की
खुसूसियात एक तरफ, मेरे नबी की शान एक तरफ। अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बहुत बुलंद है, बहुत आला है, कोई शोभा नहीं। ये थोड़ा सा बयान, हालांकि इतनी देर नहीं करना था, हो गया, सुबह जुम्मा भी है, तो मैं मुख्तसरन अब वाकया मेराज शुरू कर रहा हूँ। उसमें भी कुछ बातें आएंगी, तसल्ली के लिए मज़ीद अर्ज करूँगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा का वो हिस्सा जिस पर छत नहीं है, जिसको हतीम कहते हैं। एक तो चार दीवारी आपको नजर आती है, उसके बाद आधा दायरा, वो भी खाने काबे का अंदरूनी हिस्सा है। उसमें जाना भी ऐसे ही जैसे खाने काबे के अंदर जाना है। आप लोग समझते हैं बादशाह अंदर चले गए, तो उसमें चले गए तो वो भी अंदर चले गए। तो वो हतीम वहाँ आराम फरमा रहे थे, या उस हतीम के पड़ोस में हुजूर की चचाजाद बहन हजरत उम्मे हानी, ये हजरत अली की सगी बहन है, इनके घर में आराम फरमा रहे थे। अल्लाह ताला ने जिब्रील को हुक्म दिया, जाओ जन्नत में, वहाँ से एक हसीनो जमील बुराक ले लो और 70,000 फरिश्ता साथ ले लो, जन्नती जोड़े हुल्ले लिबास साथ ले लो, और मेरे हबीब को जाकर मेरा सलाम कहो, और कहो कि अल्लाह फरमाता है कलीम मुझे चाहता है, प्यारे मैं तुझे चाहता हूँ। हजरत जिब्रील अमीन जन्नत में गए, वहां पर बेहतरीन बुराक खड़े। ये जो बुराक है, इसका जिस्म घोड़े से छोटा, गधे से बड़ा, खच्चर, खच्चर जानते हैं, दुलदुल कहते हैं फारसी वाले, इंग्लिश वाले म्यूल कहते हैं, पंजाबी वाले टट्टू कहते हैं, हैं बहुत ही कुव्वत वाला होता है। तो ये उसके जिस्म जैसा, इसके दोनों तरफ पर हैं, चेहरा इंसानों से मिलता जुलता है, और मैं आपको बता चुका ये इतना तेज इसकी उड़ान है कि जहां इसकी निगाह की इंतहा होती है वहां इसका पहला कदम होता है, इतनी तेज उड़ान वाला। अच्छा, अब एक सवाल और कर लूं। आप लोगों ने सफर किया होगा, किसी ने हवाई जहाज पर, किसी ने किसी चीज पर, बुलेट ट्रेन भी चलती है, बहुत तेजी से जब कोई चीज चलती है तो आप जिस चीज को देखते हैं वो पूरी नजर आती है, ऊंची, और ऊंचा उड़ रहे हो तो नीचे कोई चीज बहुत तेजी से उड़ रहे हो तो पूरी नजर आएगी। मेरे नबी पाक बुराक की रफ्तार से जा रहे हैं और ऊंट का रंग भी देख रहे हैं, ऊंट के चेहरे पे दाग है वो भी देख रहे हैं, ऊंट गुम हो गया है लोगों को बता भी रहे हैं, प्याले से पानी भी लेके पी रहे हैं। मैंने कहा ना ये बातें इतनी हो जाएंगी कि मुश्किल हो जाएगी, नबी की शान का अंदाजा हो सकता ये जो कहते फिरते हैं हमारे जैसे, इनको समझ, इनको अकल नहीं। अगर अकल वाले होते, ईमान वाले होते तो ऐसी बातें ना करते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बुराक लेने जिब्रील गए जन्नत में, सारे बुराक खूबसूरत, सारे हसीन। अल्लाह ने फरमाया था हसीनो जमील, तो ये तो सारे ही हसीनो जमील हैं। एक बुराक रो रहा था, एक बुराक क्या कर रहा था, रो रहा था, उसके आंसू गिर रहे थे। उसके करीब गए, क्यों रो रहा है? उसने कहा जी मैंने सुना हुआ है कि ये जितने बुराक हैं इनमें से एक बुराक अल्लाह के आखिरी नबी, अल्लाह के हबीब की सवारी के लिए जाएगा। अपने आप को देखता हूं तो कोई खूबी नजर नहीं आती, अल्लाह के करम को देखता हूं तो आस लग जाती है। रो रहा हूं कि पता नहीं वो किस खुश नसीब को मिलेगी, रोकर अपनी अपने याद कर रहा हूं अल्लाह को कि शायद मेरा रोना पसंद आ जाए और अल्लाह मुझे भेज दे।
हुक्म हुआ इसी को ले जाओ, जो महबूब की याद में रो रहा है इसी को। हमारे यहाँ कहावत है, जो रोता है उसका काम, जेड़ा रोया ओदा काम होया। लेकिन आप दुनिया के लिए रोते हो, ये दुनिया के लिए रोने की बात नहीं है, एक दूसरे के रोने के लिए नहीं, जो अल्लाह के लिए रोता है। तो वो नबी के लिए रोया, देखो फिर उसको मर्तबा मिला या नहीं मिला। वो सुतूने अनाना नबी के लिए रोया, नबी ने गले लगाया या नहीं लगाया, तो उनकी याद में आंसू बह जाए तो समझो बेड़ा। नसीब वाले होते हैं जिनकी आंख में नबी के लिए, अल्लाह के लिए आंसू आए। क्योंकि हदीस बताती है सारी दुनिया के समंदर मिलकर जहन्नम की आग को बुझा सकते नहीं, मगर अल्लाह के खौफ अल्लाह की मोहब्बत से आपकी आंख में मक्खी जितना भी आंसू आ गया वो जहन्नम की आग बुझा देगा। इसीलिए अल्लाह वाले रोते हैं। अल्लाह वाले, हम लोगों को हंसने से ही फुर्सत नहीं है, और ये ज़्यादा हंसना जो है ये ज़्यादा रोने का बाइस ना बन जाए। अल्लाह हम सबको चश्मे तर अता फरमाए, जो महबूब की याद में रोया करे। हजरत जिब्रील अमीन बुराक लेते हैं, बुराक लेकर 70,000 फरिश्ता लेकर जन्नती जोड़े लेकर आते हैं, हुजूर आराम फरमा रहे हैं। नींद और ख्वाब के दरमियान, नींद और जागने के दरमियान की कैफियत में है हुजूर। जिब्रील अमीन आ गए, देखा आका आराम फरमा रहे हैं, और जगाया तो उसको जा रहा है जो सो रहा हो, और जो सारे जहान को जगाने आया हो उसे कौन जगाए है। अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, या अल्लाह तेरे हबीब आराम फरमा रहे हैं, क्या करूं। जवाब मिला कब्बिल कदमई। कुछ लोग कहते हैं ये हदीस ज़ईफ़ है, तो ज़ईफ़ का मतलब रावी कमज़ोर है, बयान तो कमज़ोर नहीं है ना। और फ़ज़ाइल में ज़ईफ़ हदीस मकबूल होती है। कब्बिल क़दमई, अल्लाह ने फरमाया ए जिब्रील हमने तेरे होंठ काफूरी ठंडे बनाए हैं, मेरे हबीब के कदमों पे रख दे, तेरे होंठों की ठंडक से वो आँखें खोल देंगे। फरिश्तों का सरदार है जिब्रील, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम फरिश्तों का सरदार है, बड़ी शान वाला मलाइका रसूल में से रूहुल कुदस, वो मेरे नबी के कदम चूम रहा है। अंदाज़ा कर लो उस कदमों वाले आका की कितनी शान। शायर कहता है जिब्रील से पूछा जाए, ए जिब्रील बता, तूने तो नबी के कदमों को चूमा है, नबी की तलियों को चूमा है, कैसा लगा। तो शायर तर्जमानी करता है कि जिब्रील ने कहा न जन्नत की कलियों में देखा, न जन्नत की कलियों में देखा, मजा जो मोहम्मद की तलियों में देखा। हुजूर की तलियां चूमने में जो मजा आया वो जन्नत की कलियों में भी मजा नहीं। हुजूर ने आंखें खोल दी। जिब्रील ने रब का सलाम भी पेश किया, अपना सलाम भी पेश किया। इन्ना रब्बका लयश्ताकु इलैक, हुजूर आपका रब आपका मुश्ताक है, आपका रब आपका ऊंची। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्ला, मेरे नबी पाक हबीबुल्ला अलैहिमुस्सलाम, पूछते हैं लोग के कलीम और हबीब में फ़र्क क्या है, तो जवाब देने वाले ने कहा कि कलीम घर से चलते हैं,
पैदल सफ़र करके कोहे तूर पर जाते हैं, जाकर सवाल करते हैं, ऐ अल्लाह मुझे अपना आप दिखा। जवाब मिलता है लन तरानी, तुम नहीं देख सकते, हबीब कहीं जाता नहीं, जाकर सवाल करता नहीं। अल्लाह खुद जिब्रील को भेजता है, बुराक दे के भेजता है, फरिश्ते दे के भेजता है, और फरमाता है प्यारे कलीम मुझे देखना चाहता है, कलीम मेरा मुश्ताक है, मैं तेरा मुश्ताक हूँ। तबारक अल्लाहु शान तेरी, तुझी को जेबा है बेनियाजी। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने पूरा कसीदा लिखा, उसके चंद शेर जो तर्जमानी हमारी गुफ्तगू में वो मज़ा नहीं होगा जो इन लफ्ज़ों में आ जाएगा। फरमाते हैं तबारक अल्लाहु शान तेरी, तुझी को जेबा है बेनियाजी, कहीं तो वो जोश लंतरानी, कहीं तकाजे विसाल के थे, और यही समा था के पैके रहमत खबर ये लाया के चलिए हजरत, तुम्हारी खातिर कुशादा हैं जो कलीम पर बंद रास्ते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहे जमजम पर तशरीफ लाए। चाह फारसी में कुएं को कहते हैं, जमजम यानी जमजम के कुएं पर आए। मेरे आपके घर में शादी हो ना तो दूल्हा को तैयार होते हुए सारा घर देखना चाहता है, दूल्हा बन रहा है तैयारी देखते हैं, ये कौन दूल्हा है जो रब से मिलने जा रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार हो रहे हैं, गुसल फरमा रहे हैं, गुबार बन कर निसार जाए, कहाँ अब उस राह गुजर को पाए, हमारे दिल पूरियों की आँखें फरिश्तों के पर जहाँ बिछे थे। फरिश्तों ने घेरा हुआ है, नबी पाक गुसल फरमा रहे हैं। खुदा ही दे सब्र जाने पुर गम, दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम, जब उनको झुरमुट में लेके कुदसी जिना का दूल्हा बना रहे थे, और उतार कर उनके रुख का सदका ये नूर का बट रहा था बाड़ा, के चांद सूरज मचल मचल कर जबी की खैरात मांगते थे, और वही तो अब तक छलक रहा है, वही तो जो बन टपक रहा है, नहाने में जो गिरा था पानी कटोरे तारों ने भर लिए थे, और बचा जो तलवों का उनके धोवन, बना वो जन्नत का रंग रोगन, जिन्होंने दूल्हा की पाई उतरन वो फूल गुलजार नूर के थे। जो हम बीवा होते खाके गुलशन, लिपट के कदमों से लेते उतरन, मगर करें क्या नसीब में तो ये नाम मुरादी के दिन लिखे थे। हुजूर तैयार हुए, शके सदर हुआ, शक के माने चीरना, सदर कहते हैं सीने को, वो सदर का लफ्ज़ जो इंग्लिश का है वो, और ये सदर सीने को कहते हैं। फरिश्तों ने नबी पाक का सीना मुबारक चाक किया, दिल बाहर निकाला, उसको भी चीरा, उसको भी चीरा, जमजम से धोया, जमजम से
मैं भी कह रहा हूं, दूसरे भी पढ़ के कहते हैं, जमजम से धोने का मतलब जमजम की बरकत नबी के दिल को पहुंचाई जाए। मैंने कहा अच्छा आप कहते हैं तो ऐसा ही सही, मेरा ये कहना है जमजम नबी के दिल को लगाकर जमजम की शान बढ़ाई गई। ये शके सदर हुआ, हुजूर देख भी रहे हैं, फरिश्ते सीना चाक कर रहे हैं, दिल बार निकाल रहे हैं, चीर रहे हैं, नबी नबी। आप बैठे हैं यहां पर, आपसे एक सवाल कर लूं, रूह इंसान के जिस्म में पूरे में होती है ना, उसका सेंटर सदर मकाम मरकज कहाँ होता है? माशाल्लाह आप सबने जवाब दे दिया, बहुत अच्छी बात है, दिल में। वैसे पूरे जिस्म में होती है, कहीं भी कांटा चुभे महसूस होता है ना, पूरे जिस्म में है, लेकिन सेंटर कहाँ है? तो दिल अगर बाहर आ गया और उसको भी चीर दिया गया, नबी की हयात में कोई फर्क आया? जिंदगी में कोई फर्क आया? हालांकि दिल फेल हो जाए तो बंदा खत्म, कहते ना हार्ट फेल हो गया खत्म, दिल बाहर निकला हुआ है, उसको भी चीरा हुआ है और हयात में कोई फर्क नहीं। पता चला अगर सब्ज गुंबद का पर्दा आ गया है तो भी हयात में कोई फर्क, वो जिंदा है मेरे नबी, मेरे नबी जिंदा है, जिंदा है, जिंदा। अगर वो जिंदा ना हो तो कोई जिंदा रह सकता नहीं। ये मसला हयातुन नबी आपने सुना होगा, अरे उनका कलिमा पढ़ने वाला शहीद हो जाए, अल्लाह फरमाता है मुर्दा ना कहो, कहना तो दूर की बात, सोचना भी नहीं। और जिनका कलिमा पढ़ने वाला शहीद जिंदा, नबी की कितनी शान होगी। मैंने कहा ना ये बहुत लंबा मौजू, आपने पढ़ना हो तो मेरे वालिद साहब की किताब जिक्र जमील पढ़ लें, उलमा की इस पर बहुत सी किताबें मैंने तकरीरें की हैं, वो सुन लें। अब सवाल ये है कि हम तरसते हैं वो शहर देख लें जहां नबी चलते थे, जहां रहते थे, जहां नमाज पढ़ाते थे, हम तो उसको तरसते हैं। और जिब्रील ने तो नबी का दिल देखा, नबी का, जरा पूछे ना जिब्रील से ये बताओ नबी के दिल का हाल क्या है, तो जवाब मिलता है फी ही उजोनान तस्मान वफी ही आईनान तबसुरान, नबी के दिल में दो कान हैं सुनने वाले, दो आंखें हैं देखने वाली, कोई नबी को मुर्दा ना समझ ले। और 1442 हिजरी में जामिया मस्जिद गुलजारे अबीब में जमा होकर शबे मेराज के जलसे में शिरकत करने वाले, ये जान ले नबी तुम्हें देख भी रहे हैं, नबी तुम्हें सुन भी रहे हैं। अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये शके सदर जो है चार मरतबा हुआ, इसकी हिकमतें वाले साहब की किताब ज़िक्रुल हसीन में पढ़ लेना, दूसरी जगहों पर भी इनका जिक्र है। ये अल्लाह की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में खास कुव्वतें, खास कैफियतें भरने के लिए हुआ, ये अल्लाह बेहतर जानता है। जो फवायद बयान किए गए उसके मुताबिक हुजूर को जन्नती जोड़े पहनाए गए, जन्नती हुल्ले, बुराक पेश किया गया, वो बुराक नाचने लग गया, बुराक। हजरत जिब्रील ने कहा वहां रो रहा था और यहां तू मस्ती कर रहा है, वो पानी पानी हो गया। उलमा फरमाते हैं वो खुशी से नाच रहा था कि मेरी मुराद पूरी हो रही है, आका मुझ पे सवार हो। जिब्रील ने रिकाब पकड़ी, रिकाब जिसमें पांव रखते हैं,
फरिश्तों का सरदार जिसकी रेकाब पकड़े उस सवार की अजमत को कौन जान सकता है। हुजूर सवार हुए 70,000 फरिश्ता इर्द गिर्द बराती बन गया, ये नूरानी बारात मस्जिद हराम से रवाना हुई। क्या हुई ऊंची कहिएगा। वो अपने अंदाज में कहने वाला कहता है, उसका बयान है, बागे आलम में बादे बहारी चली, सरवरे अंबिया की सवारी चली, ये सवारी सुए जाते बारी चली, अबरे रहमत उठा आज की रात है। चले अब अगर हदीस पूरी और उसकी शरह करूं तो कम अज कम 10 रातें चाहिए मेराज बयान करने के लिए। हुजूर ने खुद ही सफरनामा सारा बयान किया, फौरन मदीना आया, जिब्रील ने कहा यहाँ उतरिए, 2 रकत अदा कीजिए। ये वो जगह है जो कायनात के लिए मरकज बनेगा, सारी कायनात को आपका फैज यहाँ से मिलेगा। मदीना मुनव्वरा हुजूर की हिजरत गाह जहाँ आज रोज़ा हुजूर उतरे, 2 रकत पड़ी। आगे चले हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का गांव मदीन आ गया, यहाँ उतरिए 2 रकत। बैतुल लहम हजरत ईसा की विलादत गाह यहाँ उतरिए 2 रकत। पता क्या चला, अल्लाह वालों के मकामात पर जाना, उनकी नीयत से सफ़र करना या वहाँ पहुँचना और ज़ियारत की नीयत से 2 रकत नफल पढ़ना गलत नहीं, मेरे नबी की सुन्नत है। आज कुछ लोग कहते हैं नहीं, सिवाय 3 मस्जिदों के किसी और जगह के लिए सवारी ना बांधो, ला तुशद्दुर रिहाल इल्ला सलासता मसाजिदिन, हैं सिर्फ काबतुल्ला मस्जिद नबी और मस्जिद अक्सा के सिवा, और ख़ुद जहाँ जहाँ के तुम लोग दौरे करते हो सफ़र करते हो उसका क्या हुक्म है। तो इन लोगों ने असल में नबी से रोकना है। ये रोकने वाले सुन लें, हम कौन हैं, हम तो काबे को भी नबी का तुफैली समझते हैं, नबी ना होते तो काबा भी, ये काबा है, कायनात है, सब कुछ ये नबी के तुफैल, और तुम कहते हो जी किसी और मस्जिद की नियत ना करें, हैं सिवाय, और मदीने जाओ तो नबी की नियत ना करो मस्जिद की करो, तो वहाँ नबी नहीं होते तो कौन जाता उधर, हैं। तो इन लोगों की बातों में आना, मोहब्बत वाला कहता है मदीने जाऊं फिर आऊं दोबारा फिर जाऊं, हैं, आने जाने में ही उम्र तमाम हो जाए, तमाम उम्र इसी में तमाम हो जाए। इन्होंने जाना नहीं और हमने वहां से फिरना, हमें बहुत प्यारा है मदीना क्योंकि आका वहां मौजूद है, वो हमारे लिए जन्नत है, हमारे लिए, समझ आ गई बात। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खास तौर पर बयान करते हैं, मररतु बिकब्र मूसा फैजा हुवा काइम युसल्ली फी कब्रिही, इतनी तेजी से बुराक जा रहा है मगर नबी सिर्फ मट्टी के ऊपर नहीं अंदर भी देख रहे, सिर्फ जमीन के ऊपर नहीं तेजी से जा रहा है, इतनी तेज कि पता ही ना चले चीज क्या, हुजूर देख रहे। मूसा अलैह सलाम है कब्र में खड़े हुए, युसल्ली अगर उसका माना दुरूदो सलाम करो तो खड़े होके दुरूदो सलाम पढ़ रहे, उसका माना नमाज करो तो खड़े होके नमाज। हुजूर ने खास तौर पर क्यों बयान किया, और मेरे बाद आने वालों सुनो, ये मूसा अलैह सलाम हैं, मुझसे तकरीबन 2000 साल पहले वफात पा चुके हैं, आज भी अपनी कब्र में खड़े नमाज पढ़ रहे हैं, अंदाजा कर लेना अल्लाह का नबी जिंदा होता है और रिज्क भी दिया जाता है, कब्रों में नमाज भी पढ़ता है, तो तुम देख लेना जब कलीमुल्ला की ये शान है हबीबुल्ला की क्या शान हो। बात समझ में आई आपके, तवज्जो।
सारी बातें छोड़कर आगे चलें, हुजूर पहुंचे मस्जिद अक्सा। कहां पहुंचे? अल्लाह ताला हमारे क़िबलाए अव्वल मस्जिद अक्सा को गैरों के तसल्लुत से आज़ाद फरमाए। हम सब वहां जाएं, वहां पर फिर इस्लाम की बहारें हों और ज़ालिमों का ज़ुल्म व तशद्दुद वहां से ख़त्म हो जाए। वो क़िबलाए अव्वल है, उसको भूलना नहीं, उसको याद रखना है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनाया, हुजूर 17 महीने तक उस तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे। जब हुजूर ने चाहा काबा इब्राहिमी क़िबला हो जाए, फिर क़िबला इधर हुआ, लेकिन वो क़िबला अव्वल है, उसको भूलना नहीं। वहाँ पहुँचे, जिब्रील ने सुराख किया, एक पत्थर में पर मारा, सुराख हो गया, बुराक को बांध दिया, बुराक को 1,24,000 कमो बेश का मतलब कम ज़्यादा जितने नबी, क्योंकि दो हदीसें हैं, एक हदीस में 1,24,000, दूसरी हदीस में 2,24,000, इसीलिए कहते हैं कम ज़्यादा जितने नबी हैं सारे वहाँ मौजूद। वो नबी उस वक्त अपनी कब्रों में भी थे, मस्जिद अक्सा में भी थे, आसमानों में भी थे। सुन रहे हैं? वो नबी अपनी कब्रों में भी थे, मस्जिद अक्सा में भी थे, और क्योंकि अल्लाह वाला अल्लाह की अता से एक ही वक्त में एक से ज्यादा मकामात पर मौजूद होना चाहे तो हो जाता है। साइंस ने साबित कर दिया, अब ये कैमरा मुझे रिकॉर्ड कर रहा है, इसका रुख किस तरफ है? मेरी तरफ है ना। लेकिन दुनिया में जितने टेलीफोन, जितने टीवी जो इस वक्त हमसे कनेक्टेड हैं, जो राबता किए हुए हैं, वो सब मुझे देख रहे हैं या नहीं? ऊंची, मैं एक हूं या लाखों हूं? लाखों जगह पे देखा जा रहा हूं ना। तो जब मादियात का ये आलम है, रूहानियात का क्या आलम होगा? एक ही वक्त में। अच्छा, अब यहां जितने सवाल बनते हैं मैं उन सब के जवाब दे चुका हूं, दोहरा देता हूं। हुजूर देख के गए मूसा अलैहिस्सलाम को, वो कब्र में नमाज पढ़ रहे हैं, मस्जिद अक्सा पहुंचे तो वहां मूसा अलैहिस्सलाम मौजूद पहले से। हुजूर गए बुराक की रफ्तार से, मूसा अलैहिस्सलाम किस तरह गए? और नमाज पढ़ रहे थे तो खड़े हुए थे, आखिरी रकत भी हो तो अभी रुकू है, सजदा है, कादा है, टाइम लगा नमाज पूरी की या वैसे ही निकल गए? हैं, कितने सवाल बनेंगे? तो मैंने पहले जवाब दे दिया, अल्लाह का नबी वली अल्लाह की अता से एक वक्त में हजारों जगह पर मौजूद हो सकता है, कोई ताज्जुब की बात नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में भी थे, मस्जिद अक्सा में भी थे, और छठे आसमान पर भी थे। बहुत बहुत तरीके हैं समझाने के, मैं अगर फैलाऊं ना, मैंने कहा ना फैलाऊं तो फैलता चला जाए। ये सूरज जो हमारे यहां चमकता है, इस वक्त गुरूब हो चुका है ना, शक है तो जवाब दे दो भाई, डूब चुका है ना, लेकिन दूसरे मुल्क में चमक रहा है। अमेरिका की एक रियासत है कैलिफोर्निया, वहां और पाकिस्तान का पूरा 12 घंटे का फर्क है, जो टाइम यहां रात का है वहां दिन का है। वहां पूरी तरह सूरज चमक रहा है, जो गुरूब हो गया है वो कौन सा है, जो चमक रहा है वो कौन सा है? अच्छा, आप सोते हैं, सोते में ख्वाब भी देखते होंगे, पूछ रहा हूं। आप कहेंगे हम देखते ही ख्वाब हैं और करते क्या है, ख्वाबों के ही शहजादे हैं सारे, ख्वाब ही देखते रहते हैं। लीजिए जी, आप कराची में अपने बिस्तर पर ख्वाब में लेटे हुए, बिस्तर पर हैं, ख्वाब में पहुंचे हुए हैं आप, चलो अच्छी जगह का नाम ले दूं, हालांकि आज फ्लाइटें बंद हैं, आपने देखा आप काबतुल्ला में तवाफ कर रहे हैं, तो वो जो काबे में तवाफ करता हुआ देख रहे हैं वो आप ही हैं या कोई और है? पूछ रहा हूं, आप अपने आप को वहां देख रहे हैं ना, तो जो बिस्तर पे है वो कौन है, जो वहां तवाफ कर रहा है वो कौन है?
और दूं आपको चक्कर हैं भाई, वो भी आप ही अपने आप को देख रहे हो, बातें कर रहे हो तो वहां भी अपने आप को देख रहे हो, यहां जो बिस्तर पे है वो भी आप ही है, तो क्या दो हैं आप या एक है? तो बस आपको समझ आ गई, वो वजूद मिसाली है, सूरज का वजूद मिसाली और हमारा वजूद मिसाली, मगर अल्लाह की अता से, अल्लाह के नबी और वली को ये शान हासिल, वो एक ही वक्त में एक से ज़्यादा जगहों पर मौजूद होता है और सब उसी को देख रहे होते हैं। कितनी मरतबा आपको सुनाया, गौसे पाक बैठे रमदान का महीना, एक शख्स आया जो बैठा हुआ है पास, वो नया नया मुरीद हुआ है। एक शख्स ने आया आकर कहा, हजरत आज अफ्तारी मेरे यहां। गौस पाक ने फरमाया, बहुत अच्छा। वो जो बैठा था ना, नया नया मुरीद हुआ था, उसने कहा, क्या बात है, मैं आज पहली बार मुरीद हुआ हूं और पहले दिन ही दावत आ गई है, तो यहां लंगर खाने की बजाय दावत में जाएंगे तो अच्छे अच्छे खाने मिलेंगे आपके हिसाब से। उसने सोचना शुरू कर दिया होगा, पकौड़े कितने होंगे और समोसे कितने होंगे, पता नहीं अफ्तारी में ये पकौड़े समोसे आ कहां से गए, आज तक मेरी समझ में नहीं आया। बहरहाल आप खाते चले जी। इतने में दूसरा शख्स आया, हुजूर गौस पाक अफ्तारी मेरे यहाँ। आपने फरमाया, बहुत अच्छा। अब वो जो बैठा था कहने लगा, शायद एक के हाँ नमाज से पहले जाएंगे, एक के हाँ नमाज के। वो अपना हिसाब लगा रहा था कि मैं कहाँ कितना खाऊंगा। इतने में तीसरा आ गया, हजरत अफ्तारी मेरे यहाँ। फरमाया, बहुत अच्छा। उसने कहा, इसके यहाँ किस वक्त जाएंगे, हैं अफ्तारी का टाइम तो थोड़ा सा होता है। चौथा पांचवा छठा सातवां, 70 अफराद आए, 70 ने दावत दी, गौस पाक ने 70 की दावत कबूल कर ली। मुसलमान का हक है मुसलमान दावत दे, मोहब्बत से, रिश्वत के लिए नहीं, मोहब्बत से दावत दे, कबूल की जाए। मुसलमान के जो पांच हक हैं उनमें से ये एक हक है। उसने कहा, ये 70 के वादे कर चुके हैं और मोमिन की निशानी है वादा पूरा करता है, जो वादा पूरा ना करे वो मुनाफिक, तो मुनाफिक तो वली हो नहीं सकता, और ये मोमिन है, इन्होंने वादा किया है, कैसे जाएंगे? और दो दो मिनट भी लगाएं, एक के घर आने जाने में भी टाइम लगेगा, तो सुबह तो सारी हो जाएगी, पूरे नहीं होंगे। वो इसी सोच में था, गौस पाक ने कहा, दस्तरखान लगाओ। वही अफ्तारी की उसके साथ ही बैठ के और नमाज के लिए मस्जिद गए। जब नमाज पढ़ी, एक शख्स उठा, आज गौस पाक ने करम किया, अफ्तारी मेरे यहाँ की। दूसरा कहने लगा, वो तो मेरे यहाँ थे। तीसरा ने कहा, तुम दोनों अजीब बात कर रहे हो, हजरत तो मेरे यहाँ थे, ये देखो इतने लोग गवाह, 70 के 70 कह रहे थे हमारे यहाँ। वो जो पास बैठा था कहने लगा, वो तो कहीं गए नहीं, मैं उनके पास बैठा हुआ था, वो तो कहीं गया नहीं, उधर वो 70 कह रहे हैं। तो यहां गैरों ने भी माना कि अल्लाह का वली एक ही वक्त में 70 क्या 70,000 जगह मौजूद होना चाहे हो जाता है। सुन ली बात, सुन ली, सुन ली। आयत पढ़ने को जी चाह रहा है, समझ जाओगे या तर्जमा करना पड़ेगा? वालमू अन्न फीकुम रसूलल्लाह। आयत मैंने पढ़ दी है, पता नहीं आपको समझ आई नहीं आई, समझाना पड़ेगा। लो सुन लो तर्जमा कुरान की आयत का, और खूब जान लो अल्लाह का रसूल तुम में मौजूद है, मौजूद है, मौजूद है या रसूल। दम बदम पढ़ो दुरूद, हजरत भी हैं यहाँ मौजूद। आंख लाओ देखने वाली, अपनी आंखों से पर्दे हटाओ, अल्लाह का रसूल तुम में मौजूद है, मौजूद है, मौजूद। हजरत अबुल अब्बास मुर्सी रहमतुल्लाह अलैह, ये साहिब कसीदा बुर्दा के सामने रोड के इस तरफ, हजरत बुसैरी का मजार सामने उनका, मुर्सी का, वो कहते हैं, मैं हुजूर को ना देखूं जिंदा नहीं रह सकता। ऐसे भी हैं, ये हमने पर्दे डाले हुए हैं, वरना अल्लाह के रसूल हम में मौजूद। सल्ले अला नबी ना
صلی علی محمد صلی علی حبیبنا صلی اللہ علیہ وسلم. وعدہ لیا تھا اللہ نے عالم ارواح میں روحوں کی دنیا میں سارے نبیوں سے کہ میری شان والا رسول آئے گا, اس پر ایمان بھی لانا, اس کی مدد بھی کرنا. سنو, میں قرآن شریف میرے سامنے مسجد میں بیٹھا ہوں, شب معراج میں سارے نبی زندہ جسم کے ساتھ آئے تھے, سارے نبی زندہ اپنے جسم کے ساتھ آئے تھے, کیونکہ وعدہ پورا ہو چکا, پہلے سے وعدہ ہو چکا, ایمان بھی لائیں گے اور مدد بھی کریں گے. سب نے جمع ہونا تھا. اب کیا وہاں پر کوئی اشتہار دیا گیا تھا؟ ٹیلی فون پر کوئی ایس ایم ایس, واٹس ایپ, بپ؟ آج کل کتنے آئی فون اور ایپ ہیں, کوئی بھیجا تھا؟ نبی بے خبر ہوتے, نبی بے خبر, سب کو خبر ہے, آئے ہیں سب, سارے تشریف لائے ہیں. صفیں بن گئیں. کیا بن گئیں؟ امام کون بنے؟ آدم صفی اللہ, نور نجی اللہ, ابراہیم خلیل اللہ, اسماعیل ذبیح اللہ, یوسف صدیق اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ روح اللہ علیہم السلام, سب موجود ہیں. امامت کا مسلح, کہتے ہیں جو زیادہ عالم ہو وہ بنے, علم میں برابر ہیں تو جس کی آواز اچھی وہ بنے. کہتے ہیں نہیں جی, جو زیادہ اچھی قراءت کر سکے, جس کو قرآن زیادہ یاد ہو, ان سب میں بھی برابر ہوں تو جو عالم زیادہ ہو, عمر میں زیادہ ہو, اور اگر اس میں بھی سب ایک ہیں تو جو سب سے زیادہ خوبصورت ہو, جو سب سے زیادہ. یہ مسئلہ پڑھنا ہو میری کتاب مسئلہ امامت میں پڑھ لینا, میں نے اس میں لکھا ہے یہ مسئلہ ہے کہ امام کون بنے. تو اگر سب کی آواز بھی اچھی, عالم بھی سارے سب, تو پھر وہ امام بنے جو سب سے زیادہ اونچی کا ہو. نا نہیں, مزہ نہیں آیا. یوسف علیہ السلام موجود ہے نا, آپ کہتے ہیں سب سے زیادہ خوبصورت ہو وہ امام بنے, تو یوسف علیہ السلام موجود ہے, مگر جبریل میرے نبی کا ہاتھ پکڑ کے آگے کرتے ہیں, امام الانبیاء آپ ہیں, کیونکہ حضرت یوسف کو بھی حسن ملا ہے تو آپ کے حسن میں سے ملا. یوں تو سارے نبی محترم ہیں, مگر یوں تو سارے نبی محترم ہیں, مگر سرور انبیاء تیری کیا بات, اے حبیب خدا تیری, میرے نبی جیسا میں نے اس مسئلے کو بھی یہیں چھوڑنا ہے. اعلی حضرت فرماتے ہیں, نماز اقصی میں تھا یہی سر آیا ہو مانی یہ اول آخر. راز کیا تھا مسجد اقصی کی اس نماز میں؟ کہ اول و آخر کا معنی ظاہر ہو جائے, کہ یہ نبی خلقت میں اول ہے, تشریف لانے میں اونچی. ختم نبوت کا مسئلہ بھی طے ہو گیا, اور کوئی نبی, کیونکہ سارے نبی وہاں موجود, اللہ کے سارے نبی وہاں. تو اگر کوئی اور نبی ہوتا تو وہ بھی ہوتا, اللہ کے سارے وہاں موجود. کیا یہ مرزا تھا؟ تو یہ اللہ کا نبی نہیں. مسئلہ وہ بھی حل ہو گیا, سارے نبی وہاں موجود تھے, اس کا کوئی نام نشان بھی. تو یہ جھوٹا ہے, کذاب ہے, دجال ہے, بےمان ہے, مسلمان ہی نہیں, نبی ہونا تو دور کی بات ہے.
समझ आई मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हुजूर ने इमामत फरमाई, फरिश्ते कहने लगे और देखो कितनी अच्छी जमात है। और दूसरे फरिश्तों ने कहा जमात बहुत अच्छी है तो इमाम तो देखो। आला हजरत क्या फरमा रहे, अव्वल आखिर का राज जाहिर हो जाए। नमाज अक्सा में था यही सिर, आया हो मानी ये अव्वल आखिर के दस्त बस्ता। दस्त बस्ता का मतलब हाथ बांध के दस्त बस्ता है पीछे हाजिर, जो सल्तनत पहले कर गए थे अपने अपने वक्त में, जो नबूवत के फराइज अंजाम दे चुके, आज हाथ बांध के मेरे आका के पीछे खड़े हुए। बताओ मेरे सुनने वालों, देखने वालों, बताओ मुर्दों की इमामत होती है? ऊंची पक्की बात करना, मुर्दों की इमामत होती है? मेरे नबी ने इमामत करवाई, पीछे वो खड़े हैं जिनकी वफात हो चुकी। और मुर्दों की इमामत होती नहीं, नबी ने नमाज पढ़ा के बता दिया ये सारे जिंदा है, ये सारे सारे। तो जिसके मुक्तदी जिंदा, उनका इमाम भी जिंदा। नबी को मुर्दा वही कहेगा जो खुद मुर्दा होगा। नबी की जिंदगी में कभी शक, वो बहुत आला हयात में है, कोई शोभा। फरिश्तों ने क्या कहा, अक्सा में जमात नबियों की देखी तो फरिश्ते बोल उठे, क्या खूब जमात होती है, क्या खूब इमामत होती है। नमाज के बाद हुआ जलसा, क्या हुआ? मेरे उस्ताद मोहतरम शेखुल इस्लाम शेखुल कुरान हजरत मौलाना गुलाम अली साहब उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह मौजूद थे। मैंने उकाड़ा में एक मरतबा मेराज का बयान किया तो मैंने हजरत से कहा, मैंने कहा मैंने इस जलसे का एक नाम रख दिया है, जो मेराज की रात मस्जिद अक्सा में जलसा हुआ मैंने उसका नाम रखा है मोहब्बत से। कहने लगे क्या? मैंने कहा अजमत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस। तो हजरत मुस्कुराए, हजरत ने मुझे मना नहीं की। नबी की शान की कॉन्फ्रेंस व नबी की शान का जलसा था। हजरत आदम उठे, खुतबा पढ़ा, अल्लाह के लिए तमाम तारीफें जिसने मुझे अपने दस्ते कुदरत से बनाया, मुझे मस्जूद मलाइक फरिश्तों को हुक्म दिया मुझे सजदा करें, मुझे सारी चीज़ों के नाम सिखाए, अल्लाह ने मुझे ये इनाम दिया ये दिया। वो बैठ गए, हजरत नू उठे, उन्होंने खुतबा पढ़ा, अल्लाह ने जो उन पर इनाम किए थे वो। फिर हजरत इब्राहिम उठे, फिर हजरत मूसा, फिर हजरत ईसा, आखिर में उठे मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अंबिया का जलसा है, अंबिया सारे पाक लोग, नबी की शान के जलसे में कौन होते हैं? पाक लोग जमा। हुजूर ने खुतबा शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसलनी रहमतल लिल आलमी, सब तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने मुझे सारे जहानों के लिए रहमत बनाया, मुझे नबियों के आखिर में सबसे आखिरी नबी बनाया, शान वाला। हुजूर ने जब शुरू किया ना अल्लाह के इनामात का तज़किरा, हजरत इब्राहिम जोश में आ गए, बेहाजा फद्दल, इस वजह से ये हमसे अफजल, क्या मतलब? ऐ नबियों के गिरो, अल्लाह ने हमें नबूवत दी, बड़ी शान दी, अल्लाह का शुक्र, मगर जो शान प्यारे मुस्तफ़ा की है वो हम में किसी की। उस दिन नबी कह रहे थे उनकी गुलामी में, आज हम उस याद को ताज़ा करें, सबसे औला सबसे औला आला हमारा नबी, सबसे बाला वाला अपने मौला का प्यारा हमारा नबी।
वो सिर्फ हमारे ही प्यारे नहीं रब के भी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा सबसे औला ओ आला हमारा न सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर समझा दूं, बार बार समझाता हूं, दोनों आलम का दूल्हा। बाहर के मुल्क में तकरीर कर रहा था, मैंने ये नात पढ़ी, अक्सर पढ़ता हूं, बल्कि कोशिश होती है हर तकरीर में पढ़ लूं, क्योंकि ये हमने जन्नत में भी पढ़नी है और हशर में भी इंशाल्लाह पढ़नी है। तो वहां मैंने नात पढ़ी तो एक साहब ने रुका भेजा, दोनों आलम का दूल्हा का मतलब हुआ दोनों आलम हुजूर की दुल्हने हैं। मैंने जो जवाब दिया वो आपको सुना दूं ताकि किसी के जेहन में आए तो मसला हल हो जाए। आप कभी किसी बारात में गए हो? पूछ रहा हूं, या अपनी बारात में ही जाके परेशान हो? गए हो? अच्छा ये बताओ, बारात में सबसे अहम शख्स कौन होता है? हाँ अब निकली है ना आवाज, चलें जो बन गए वो तो बन गए, जो नहीं बने उम्मीद से रहे खैर है। सबसे अहम शख्स कौन? दूल्हा। दूल्हा के बगैर बारात चली जाए ले लेंगे वो? अच्छा सबकी नजर किस पे होती है? आला हजरत भी यही कह रहे हैं, आला हजरत भी यही कह रहे हैं, सबकी नजर किस पे है? दूल्हा पे। सबके लिए कौन अहम है? तो ये दोनों आलम के लिए कौन अहम है? दोनों आलम का दूल्हा। फरमाते हैं खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, जमा रसूल की, आम खल्क से औलिया अफजल, औलिया से रसूल, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, और रसूलों से आला और रसूलों से आला हमारा नबी सबसे औला। फरमाते हैं मुल्के कौनैन में अंबिया ताजदा, नबी हमारे जैसे नहीं, ताज वाले शान वाले, नबूवत के ताज वाले, अल्लाह के करम वाले। मुल्क कौनैन में अंबिया ताजदार, और ताजदारों का आका, ताजदारों का हमारा नबी। सबसे औला ओ आला हजरत ईसा अलैहि सलाम की शान, हाथ फेरते हम अंधा बीना हो जाता है, बर्स वाला कोड़ वाला ठीक हो जाता है, बीमार को शिफा मिल जाती है, मुर्दे को जान मिल जाती है। ये किसकी शान? हजरत ईसा के हाथों की। मेरे नबी के हाथ का कमाल कौन बयान करे? जिसके तलवों का धोवन है आबे हया है, वो जाने मसीहा हमारा नबी है, वो जाने मसीहा।
और क्या खबर कितने तारे खेले छुप गए आसमाने नबूवत पर नबी तारे बनकर चमके कितने 1,24,000 या 2,24,000 कितने क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए पर ना डूबे ना डूबा सबसे औला ओ आला कौन देता है देने को मुचाही इनकार करने वालों नबी से मुंह मोड़ने वालों तौबा कर लो ये वक्त फिर हाथ आज उनका दामन थाम लो वरना कहीं के ना रहोगे अना को छोड़ो जिद को छोड़ो आओ मेरे आका के कदमों में पनाह ले लो कौन देता है देने को मुंह चाहिए देने वाला है सच्चा हमारा देने वाला है सच्चा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए ख्वातीन इस्लाम क्यों इधर उधर फिरती हो तुमने क्या समझा हमारा जिस्म हमारी मर्जी ये बातें करने से पहले मर क्यों ना गई शर्म ना आई वो औरत जिसको बाप पैदा होते ही जिंदा दफन कर देता था किसने इज्जत दी है मेरे नबी ने हुकूक किसने दिए हैं मेरे नबी ने तुम नारे लगाते हो अल्लाह भी सुन ले रसूल भी सुन ले माज अल्लाह अल्लाह तुम्हें हिदायत दे तौबा कर लो ओ हुक्मरानों ये इस्लामिया है इस्लामी जमहूरिया है पाकिस्तान कुरान सुन्नत के खिलाफ यहाँ बात बर्दाश्त हो सकती और अगर तुम आग लगाना चाहते हो तो इस आग में खुद भी जल जाओगे अगर चाहते हो कि लादीनियत की तरफ धकेल दें तो बच सकते एक ही तरीका है बचने का दामने मुस्तफा में पना ले लो निजाम मुस्तफा नाफिज कर लो वरना कोई खैर हो सकती गमजदों को रजा मुजदा दीजे के है बेकसों का सारा बेकसों का सारा कहती हैं आजादी चाहिए औरतें कहती हैं आजादी और किस चीज से आजादी चाहिए मर्दों से मर्दों को आजाद करो मर्द तुम्हारी कैद में हर वक्त तुम्हारी बाप है तो भाई है तो शौहर है तो बेटा है तो तुम्हारी निगरानी के लिए तुम्हारी खिदमत के लिए मर्दों को आजाद करो अगर तुम पर्दे को शर्म हया को पाबंदी समझती हो तो इससे आजादी जानवरों को है इंसानों को नहीं है समझ आई अगर जानवर कहलाना चाहती हो तो आजादी क्योंकि कपड़ों से आजादी किसको है शर्मो हया से आजादी किसको है जानवरों को है जानवर बनना चाहती हो तो तुम्हारी मर्जी तुम्हें तो इस्लाम ने तुम्हारे मां बनाकर कदमों के नीचे जन्नत रख दी है बहन बेटी बीवी बनाकर तुम्हारे साथ उसने सलूक में भलाई रख दी है लेकिन तुम्हें आज इसकी कदर ये चंद हैं किराए की जिन्होंने शोर मचाया मगर हमारे मुल्क के जिम्मेदारों को नोटिस लेना चाहिए ताकि ये आग भड़कने ना पाए समझ रहे हैं आपने भी अपनी ख्वातीन से कहना इज्जत चाहती हो तो नबी की पाबंदी में है नबी की गुलामी में है जो नबी की गुलामी में नहीं है उसकी कोई आजादी नहीं जलसा खत्म हुआ बशरी कमाल रखने वाले मस्जिद अक्सा में रह गए मेरे नबी आगे गए कहां गए
आसमान का दरवाजा मस्जिद अक्सा के ऊपर है, मस्जिद अक्सा के ऐन ऊपर, और जन्नत का दरवाजा नबी के दरवाजे के ऊपर। दरवाजा खटखटाया जिब्रील अमीन ने, नूर की सीढ़ी जिस पर गए, इसीलिए मेराज कहते हैं। दरवाजा खटखटाया आसमान का, अंदर से आवाज आई, कौन है? जिब्रील ने कहा, मैं जिब्रील हूं। कौन है तुम्हारे साथ? उन्होंने बताया, मेरे साथ अल्लाह के आखिरी नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनका मरहबा, अगर ये ना होते तो तुम्हारे लिए अभी दरवाजा नहीं खुलना। हुजूर तशरीफ ले गए, आदम अलैहि सलाम पहले आसमान पर मौजूद, मरहबा मरहबा कह के नबी का इस्तकबाल किया। जाहिर में मेरे नखल हैं, बातिन में मेरी असल, उस गुल की याद में ये सदा बुल बशर की है। बज़ाहिर आदम की औलाद है, हकीकत में आदम की असल है। हजरत आदम अलैहि सलाम से मुलाकात, पहले आसमान के अजायबात, जमीन से लेकर आसमान तक 500 साल का रास्ता, फिर पहला आसमान इतना फैला हुआ, फिर दूसरे के दरमियान इतना। हजरत आदम अलैहि सलाम दाई तरफ देखते हैं तो मुस्कुराते हैं, बाई तरफ देखते हैं तो परेशान हो जाते हैं, गमगीन हो जाते हैं। क्यों? उनको दाई तरफ जन्नती दिखाए जाते हैं, बाई तरफ, मैं नाम नहीं लूंगा आप लोग, जिस गांव जाना नहीं उसका रास्ता भी क्यों पूछना, इंशाल्लाह हम जन्नती हैं, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह। उनकी वो औलाद दिखाई जाती है जो जन्नती उसको देख के खुश होते हैं, वो औलाद दिखाई जाती है जो दोस्ती है उसको देख कर गमगीन होते हैं। दाई तरफ कौन है? ऊंची शौक हो तो बोले, वरना कोई जरूरत नहीं। दाई तरफ जन्नती, अस्हाबिल यमीन दाई तरफ वाले, और दाई तरफ वाले जन्नती। कुरान पढ़ो, वसलामुल्लका मिन अस्हाबिल यमीन, अल्लाह फरमाता सलाम हो तुझ पर ऐ मेरे हबीब, किसकी तरफ से? अस्हाबे यमीन की तरफ से, दाई तरफ वालों की तरफ से। और दाई तरफ वाले कौन है? पता चला नबी पे दुरूदो सलाम जन्नती भेजते हैं। समझ आई? सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दूसरे आसमान पर गए, तीसरे चौथे पांचवें छठे, हजरत मूसा फिर मौजूद। सातवें पे गए हजरत इब्राहिम, एक आसमान पर हजरत ईसा, हजरत याया, दूसरे पे हजरत आरून, तीसरे पे हजरत इदरीस का जिक्र, हजरत यूसुफ का जिक्र, इसी तरह हजरत मूसा, और सातवें पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। सारे नबियों से मुलाकात हुई, आसमानों के अजायबात देखे। सातों आसमानों से ऊपर एक जगह है बैतुल मामूर। क्या नाम है? ये फरिश्तों का काबा और किबला है। सारे फरिश्ते वहां जाते हैं, 70,000 सुबह जाता है, शाम तक रहता है, 70,000 शाम को जाता है, सुबह तक रहता है। जो एक बार चला जाए फिर उसकी बारी आती नहीं। अब सोचते होंगे जमीन पर होता हम भी जाते, दो रकत पढ़ाते, मगर इस जमीन पर एक मकाम है। आपको मायूस नहीं किया मेरे रब ने? इस जमीन पर एक मकाम है जहां 70,000 फरिश्ता फजर में आता है, असर तक रहता है, फिर असर में दूसरे आ जाते हैं, पहले चले जाते हैं, फिर सुबह तक रहते हैं। जो एक बार आ जाए फिर उसकी बारी, वो मकाम रोज़ाए रसूल। आते हैं अपने परों से, वहां सफाई करते हैं, चूमते हैं, खाक को सुरमा बनाते हैं और जाते हैं। हम गुलामों के लिए वो दरबार खुला हुआ है या नहीं? हमने मुंह मोड़ा हुआ है। अल्लाह हमें बार बार वहां की हाजिरी नसीब कर। मलाइक लगाते हैं
आंखों में अपनी शबो रोज खाके मजारे मदीना। लोग पूछते हैं अंदर सफाई कैसे होती है, अंदर फरिश्ते आके सफाई करते हैं, अपने पर मारते हैं। वहां हुजूर ने वहां फरिश्तों को नमाज पढ़ाई, उनके इमाम बने, उनके किबले में भी बरकत हो गई। वहां से आगे 500 साल की राह पर है सिदरतुल मुंतहा। कहिएगा, सिदरा बेरी को कहते हैं, ये जो बेर आप खाते हैं ना, ये बेर। मुंतहा यानी वो वहां पर, ये एक दरख्त है बहुत बड़ा, उसकी शाखें, उसके पत्ते याकूत के, नगीनों के, ये जिब्रील का आखिरी मकाम है। कभी भी ये सिदरा जिब्रील से खाली होता आता है, वहां भी होता है, यहां भी होता है, मैं पहले बता चुका हूं आपको। उसके पड़ोस में है जन्नत। क्या है? इंद सिदरतिल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मावा। कुरान में है, हुजूर जन्नत तशरीफ ले गए। जन्नत में गुलामों के लिए तैयार होने वाली नेमतें देखी। खास तौर पर हजरत उमर से फरमाया, मैंने तेरा महल देखा, तो पता था ना कुछ पीटने वाले होंगे, उनके बारे में गलत बातें करेंगे। खास तौर पे फरमा दिया, ए उमर हमने जन्नत में तेरा महल देखा। फरमाया मैं अंदर जाने लगा, तेरी गैरत की वजह से नहीं गया। हजरत उमर रोने लग गए, हुजूर मुझसे और गैरत, आप जाते बरकत होती, लेकिन हुजूर ने गारंटी दे दी कि इनका महल महल। हजरत बिलाल से फरमाया मैंने तेरी आवाज सुनी वहां चलने की, ये जो चलने से चाप आवाज होती, मैंने जन्नत में सुनी। किससे फरमाया? हजरत बिलाल से। तू क्या करता है, कौन सी नेकी करता है? हजरत बिलाल ने कहा, हुजूर जब भी वुजू करता हूं दो रकत पढ़ लेता हूं, तहियतुल वुजू। हुजूर ने कहा था पढ़ने के लिए, वो खुद पढ़ते थे। बेदत बेदत के फतवे लगाने वालों ना जरा जवाब दो, नबी ने नहीं कहा वो खुद पढ़ रहे? हुजूर ने फरमाया उसी की बरकत है। लेकिन नबी ने वहां आवाज सुन के दो मसले बयान कर दिए। अब दो बातें हो सकती है कि हजरत बिलाल जमीन पर चल रहे हों और नबी वहां सुन रहे हों, एक बात। दूसरी बात यह कि जन्नत में जाकर हजरत बिलाल चलेंगे, जो आवाज होगी नबी ने पहले सुन ली। तीसरी बात क्या कर सकते हो? दो ही बातें हैं ना, दोनों तरह मेरा अकीदा साबित होता है। मेरा नबी देखता भी है, सुनता भी है, गुलामों को खुशखबरी भी सुनाते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया जन्नत में ऐसी नहरें हैं, ऐसे बागात हैं, ताकि शौक पैदा हो। वीडियो जिस तरह दिखाई जाती है ना, इस तरह दोजख की वीडियो दिखाई गई, जिसे मैं समझाने के लिए कह रहा हूं। देखा हुजूर ने, कुछ लोग हैं सरों से लटकाए हुए, कुछ हैं जिनके पेट बड़े बड़े कमरे, उनमें सांप बिच्छू। ये कौन है जी? ये सूद खाने वाले, बत्ता खाने वाले, रिश्वत खाने वाले। सुन रहे हैं? उनके पेट होंगे ऐसे बड़े बड़े कमरे जैसे होते हैं, उनमें सांप बिच्छू भरे होंगे। वो बार बार हिल रहे होंगे, क्योंकि वो रुकेंगे तो बिच्छू काटते हैं, तो वो हिलते रहते हैं ताकि काटे नहीं, हर वक्त तकलीफ हो रही है। ये कौन? जो हराम खाने वाले। कौन कौन? वो हुक्मरान हो, वो सियासतदान हो, वो को पार्टी वाले हों, वो कोई दूसरे हों, बता गुरु पो कोई हो, सबको तौबा करनी चाहिए। क्या करनी चाहिए? और कितने औरतें, उनको छातियों से लटकाया हुआ, सख्त तकलीफ में। कौन है अपने जिस्म की नुमाइश करने वाली? मेरा जिस्म, मेरी मर्जी। पढ़े, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, हदीसे हैं। इसी तरह माँ बाप के नाफरमान वो उलमा जो अमल नहीं करते, कहते हैं और अमल नहीं करते, सबके हालात बताए गए। तकलीफ होती है बयान करते हुए, लेकिन ना सुनाऊं तो करूं क्या?
हमारा मुआशरा कितना बिगड़ चुका है, हम लोग नाम के मुसलमान रह गए, हराम हलाल की तमीज़ ख़त्म हो गई, लिबास गैरों का, ज़बान गैरों की, कल्चर गैरों का, तौर तरीक़े गैरों के, बस नाम मुसलमानों वाला है, वो भी सही नहीं पुकारते, बिगाड़ के पुकारते। हमें सोचना चाहिए, क्या ये कोरोना आया था किसी ने आपसे वफा की? पूछ रहा हूँ, इसने तड़पाया या नहीं, रुलाया या नहीं? कितने चले गए? लाखों की तादाद में जो गए हैं उनकी तादाद आपने सुन ली होगी, और कितने करोड़ उसमें हो गए हैं, और तीसरी लहर छोड़ दी है क्योंकि उनका मकसद अभी पूरा नहीं हुआ। आगे रमजान आ रहा है, फिर वो लॉकडाउन की तरफ जा रहे हैं। अभी भी यहां फोटो ले रहे थे कि पता नहीं क्या मकसद होगा दिखाना कि बगैर मास्क के सारे बैठे हुए। सोच सुन रहे हैं आप? वो बाजार बंद नहीं करेंगे, वो मीडिया हाउसेस बंद नहीं करेंगे, वो शराब जुए के अड्डे बंद नहीं करेंगे, मस्जिदों पे नजर। तो हमें दुरुस्त होना चाहिए या नहीं? ऊंची सोचना चाहिए मुझे और आपको। अल्लाह हम सबको हिदायत अता फरमा। हुजूर ने जिब्रील से फरमाया चलो आगे, चलो आगे। वो कहते हैं लउ दनऊ तो अन मेला, चींटी के बाल के बराबर आगे बढ़ूंगा, लह तरकत जल जाऊंगा। इंतजावस तो एहतरक तो बिन नूर, जरा सा भी आगे बढ़ूंगा अल्लाह के नूर से जल जाऊंगा। कौन कह रहा है? फरिश्तों का सरदार जो बनाई नूर से है। वो कह रहा है आगे जाऊंगा तो वहां मेरे आका के जिस्म के साथ लगे हुए कपड़े जले। पता चला जिब्रील की नूरानियत से मेरे आका की बशरियत अफजल है। अकीदा हो मौलाना रूम जैसा। ए हजारा जिब्राइल अंदर बशर, बहरे हक सुए गरीबा यक नजर। फारसी है, मौलाना रूम फरमाते हैं हुजूर जिब्रील इतनी ताकत वाला के सिदरा से जमीन पर पलक झपकने में आ जाता है, इतनी ताकत वाला के कोहे तूर पहाड़ पूरा इसने अपने बाजू पर उठा लिया था। अल्लाह ने इसको जी कुवा फरमाया, इतनी ताकत वाला, उसके बावजूद इसको फैज देना हो तो सिदरा से जमीन पर आना पड़ता है। इतनी ताकत के बावजूद हुजूर आप में एक नहीं, आप वो बशर हैं कि आप में एक नहीं, हजारों जिब्रील भी जिब्रीली ताकतें मौजूद हैं, एक नहीं हजारों जिब्रीली ताकतें मौजूद हैं। जिब्रील को तो फैज देने के लिए आना पड़ता है। हुजूर आप सब्ज़ गुंबद में ही तशरीफ रखे, वहीं से हम गरीबों पर एक नजर फरमा दे, बेड़ा पार हो जाएगा। सुभान अल्लाह, क्या प्यारा अकीदा है। हुजूर फरमाते हैं आगे चल, वो कहता है नहीं आगे जाऊं तो, आगे जाऊं तो, आगे जाऊं तो जल जाओ। हुजूर ने फरमाया जिब्रील तेरी यहां इंतहा हो गई, हमारी यहां से इब्तिदा। जलते हैं जिब्राइल के पर जिस मकाम पर, उसकी हकीकतों के शनासा तुम ही तो हो। समझ आ रही है बात? मेरे दोस्तों और बुजुर्गों तवज्जो, हुजूर ने जिब्रील से फरमाया जिब्रील हम अल्लाह की बारगाह में जा रहे हैं, तेरी कोई आरजू, कोई तमन्ना, कोई मुराद? कौन फरमा रहे? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किससे? जिब्रील आगे से ये नहीं कहता जी अल्लाह से होगी, मैं डायरेक्ट बात कर लेता हूं, मैं वसीले का कायल नहीं हूं, मैं डायरेक्ट नहीं। पता चला जिब्रील पक्का सुन्नी। हम सुन्नियों का अकीदा सही, जिब्रील जैसा। ठीक है हुजूर, है आजत आरजू है। हुजूर ने क्यों फरमाया?
एक वक्त था मेरे दादा इब्राहिम को आग में डाला जा रहा था, तू चला गया था और उनसे जाके कहा था कोई आरजू तमन्ना, तो उन्होंने कहा तुझसे कोई आरजू नहीं, लेकिन तूने ऑफर करके पेशकश करके सोला मार के एहसान तो कर दिया था ना, मैं उस एहसान का बदला भी चुका दूं। आज मैं पूछता हूं तेरी कोई आजत है तो बता, तेरी कोई आजत है तो। अब जिब्रील को क्या हाजत, पूछ रहा हूं आपसे, जरा सोचें, फरिश्तों का सरदार, गुनाह का सवाल ही नहीं पैदा होता, मासूम है, उसकी क्या हाजत। मगर वो कहता है मेरी हाजत है, मेरे आका वो हैं जिब्रील को भी उनसे हाजत है। जिब्रील क्या कहता है, मुझे हाजत, क्या हाजत है हुजूर, कल कयामत का दिन होगा, पुल सिरात पर से सब लोगों ने गुजरना है, बाल से बारीक तलवार से तेज, जहन्नम के गड़े के ऊपर बना हुआ नीचे आग जल रही है, आपके गुलाम गुजरेंगे, मैं चाहता हूं जब आपके गुलाम गुजरे मैं उनके लिए अपने पर बिछा दूं। क्या ये जिब्रील की हाजत है, सोचो, सवाल कर रहा हूं आपसे, जिब्रील की हाजत है नहीं, क्या है मकसद, अल्लाह का हबीब राजी हो जाए, ये राजी हो गए तो रब राजी हो जाएगा। जिब्रील को भी पता है रब की रजा लेनी है तो बारगाह मुस्तफा से लेनी है, क्योंकि खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम। मसला मैंने बयान किया, अगर किसी की समझ में आया होगा तो बहुत बड़ी बात है। जिब्रील जैसा शख्स नबी को राजी कर रहा है कि ये राजी हो गए तो, खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम, और खुदा चाहता है रजाए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर ने फरमाया जिब्रील तू कितना मेरी उम्मत का खैर खा, बारकल्ला, अल्लाह तुझे बरकत दे, तूने मेरी उम्मत की कितनी खैर खाई की है, तेरी आरजू अल्लाह की बारगाह में पेश भी करूंगा और सिफारिश भी करूंगा। उसी वक्त अल्लाह ने वही फरमाई, हुजूर आपके गुलामों के लिए जिब्रील की आरजू कबूल है। आला हजरत झूम उठे, फरमाते हैं जिब्रील का बहुत शुक्रिया, जिब्रील का बहुत कि उन्होंने आरजू की और कबूल हो गई उनकी मेहरबानी, लेकिन जिब्रील आरजू ना करते तो हमारे हबीब पाक का दामन रहमत इतना वसी है कि वो हम गुलामों को अपनी कमली में लेके गुजर जाते हैं। आगे शेर फरमाते हैं, जरा समझे, फरमाते हैं पुल से उतारो राह गुजर को खबर ना हो, पुल से उतारो राह गुजर को खबर ना हो, जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर ना हो। जिब्रील अमीन ने आरजू करके कितने मसले हल कर दिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको नवाजा है, सबको। आगे रफ रफ आया, रफ रफ उल्टा पढ़े, पर फर चलता है, रफ रफ ये एक नूरानी तख्त है, कैसा है, भेजने वाला जाने बैठने वाला जाने, बहुत तेज चलता है, उसकी रफ्तार बहुत ज्यादा है। हुजूर उस पर सवार हुए, शबे मेराज में जमा होने वाले तमाम लोग जितने हैं, अपने जहन कर लो साफ, बिल्कुल साफ सुथरे जहन कर लो, मैं अब खास मेराज बयान करने लगा हूं, मुझसे अल्लाह करे कोई लफ्ज हल्का या गलत ना निकले, मैंने बयान करना है सब के सब दिलों के कानों से अब सुनोगे,
ये ख़ास मेराज है, क़ुर्ब ख़ास की बात है, तवज्जो से मोहब्बत से सुनना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ रफ़ पर सवार हुए, आगे हैं हिजाबाते अज़मत, अल्लाह के अर्श के आगे इज़्ज़त वाले पर्दे हैं, हर पर्दे में कितने हज़ार साल का फासला है नहीं मालूम, कोई 500 साल कहते हैं, कोई कहते हैं हर पर्दे में 70,000 साल का फासला। हुजूर उन सब में से गुजरे, उन सब में से गुजरे, फिर अल्लाह की सिफात में से गुजरे, फिर अल्लाह के नामों में से गुजरे, जिस सिफत से गुज़रते गए उस सिफत का जलवा आता गया, जिस नाम से गुज़रते गए उस नाम के मज़हर बनते गए। अलयवाकीत वल जवाहिर में इमाम शाहरानी ने लिखा, मैं वो रिवायत भी इस वक्त नहीं पढ़ रहा, आगे बयान करना है। हुज़ूर जा रहे हैं, मूसा अलैहिस्सलाम को क्या कहा था, लन तरानी, तुम नहीं देख सकते। हबीब को कहा जा रहा है उदनो मिन्नी, उदनो मिन्नी, उदनो मिन्नी, मेरे करीब हो जाओ, मेरे करीब हो जाओ। बड़े मोहम्मद करी हो अहमद, करीब आ सरवरे मुमज्जद, निसार जाऊं ये क्या निदा थी, ये क्या समा था, ये क्या मजे थे। सलाम फाजिल बरेलवी आपकी रूह को, हमारे लिए कितना आसान कर गए, वरना हम कहाँ से लफ्ज लाते। आपने कसीदे में तर्जमानी की है। अब हुजूर कदम उठा रहे, अल्लाह फरमा रहा करीब, हुजूर एक कदम उठाते हैं, अल्लाह फिर फरमाता है। बाज़ रिवायतों में है कि अल्लाह ने हजारों दफा फरमाया, नबी हजारों बार कदम उठाते रहे, लेकिन एक कदम में कितना फासला तय होता रहा वो शुमार हो सकता। वो कहते यहां से लेकर सिदरा तक जितना फासला, एक एक कदम में उससे कई गुना ज्यादा फासला। कहां कहां गए मेरे आका करीम। सुना ये इतने में अर्शे हक ने, के ले मुबारक हो ताज वाले, वही कदम खैर से फिराए, जो पहले ताजे शरफ तेरे थे। ये सुन के बेखुद पुकार उठा, निसार जाऊं कहाँ है आका, फिर उनके तलवों का पाऊं बोसा, ये मेरी आंखों के दिन फिरे थे। अर्श को भी तमन्ना है कि नबी के कदमों का बोसा ले लो। कितनी बड़ी बात मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, तशरीफ ले गए। खैरत से कह दो के सर झुका ले, गुमा से गुजरे गुजरने वाले, पड़े हैं यहाँ खुद जिहत को लाले, किसे बताए किधर गए, इधर गए थे, इधर गए थे, इधर गए थे। वो खुद समतों को लाले पड़े हुए, क्योंकि वहां पता ही नहीं है, है किधर, वो भी नहीं बता सकती किधर। अगर ज्योमेट्री आती हो और ज्योग्राफी आती हो तो इन शेरों को जरा सामने रखना, कभी मौका मिला तो आपको डायग्राम बना के समझाऊं। आला हजरत कह क्या गए हैं, फरमाते हैं उधर से पे हम तकाजे आना, इधर तम मुश्किल कदम बढ़ाना, जलालो हैबत का सामना था, जमालो रहमत उभारते थे। अल्लाह की हैबत के आगे जाऊं अल्लाह की बारगाह में, लेकिन अल्लाह की रहमत हिम्मत बढ़ाती थी। ये सवाल होते हैं क्या, कब, क्यों, कहां, कैसे, W's कहलाते हैं ना, why, when, where, what, एंड आगे जो सवाल। आला हजरत फरमाते हैं सुरागे ऐनो मता कहाँ था, निशाने कैफो इला कहाँ था। ऐन कहाँ, मता कब, किधर,
हैं, कैफ कैसे इला किस तरफ, ये कोई निशान निशान सुरागे ऐनो मता कहाँ था, निशान कैफो इला कहाँ था। जरा ध्यान से सुनना, न कोई राही न कोई साथी, जिब्रील तो रह गया ना सिदरा पे, न कोई राही न कोई साथी, न संगे मंजिल न मरहले थे। कोई निशान नहीं लगा हुआ था, यहां से आगे इस तरफ, यहां से इतने फासला, यहां से इतना फासला। सुने सुने सुने, तवज्जो से सुने, मैं आपको शेर सुना रहा हूं। उठे जो कसरे दना के पर्दे, काश के ये शेर समझ आ जाए। उठे जो कसरे दना के, दना करीब होने के लिए जो पर्दे उठे, उठे जो कसरे दना के पर्दे, कोई खबर दे तो क्या खबर दे। वहां तो जाही नहीं दुई की, न कह के वो भी न थे अरे थे। नहीं समझ आया होगा शेर, बहुत मुश्किल है। हिक है हिक दी हर दम सिक है, ख्वाजा गुलाम फरीद कहते हैं। हिक है हिक दी हर दम सिक है, जो हिक को डूकर जाने वो काफिर मुशरिक है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्द हैं, अल्लाह माबूद है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो दोनों एक हैं, ये नहीं समझना, लेकिन जो बात की है वो आपकी समझ में नहीं आई, मैं फिर कोशिश करूँगा समझाने की। अब सुने जरा ध्यान से, पर उनका बढ़ना तो नाम को था, हकीकतन फेल था उधर का, तनज्जुलों में तरक्की अफजा, दना तदल्ला के सिलसिले थे। कुरान में अल्लाह फरमाता है सुम्मा दना, फिर वो करीब हुआ, फतदल्ला और ज्यादा करीब। कौन कौन करीब हुआ? यहां मुफसरीन फरमाते हैं सुम्मा दनल जब्बार, ये अल्लाह की शान है करीब होना। कुछ कहते हैं नबी पाक, मैंने कहा दोनों को मान लो, उधर से अल्लाह करीब हुआ, इधर से हुजूर करीब हुए हैं। वही बता रहे, तनज्जलों में तरक्की अफजा, दना तद अल्लाह के सिलसिले थे। और अब ये शेर काश मैं बता सकूं, वरना आप समझ लीजिएगा सारी मेराज आ गई। हुआ ना आखिर के एक बजरा, तमबुजे बहरे हू में उबरा। हू का राज जिसको मालूम है वो ये शेर समझेगा। समझाने को कहता हूं, समंदर में मौज उठती है, कब उठती है? जब उसमें हवा चली जाए, हवा निकल जाए तो फिर समंदर में ना, फिर उसी में निकली और फिर और ये क्या कहते हो, इंसान आदमी को क्या कहते हो, बुलबुला कहते हो ना? नहीं समझे, मैं इशारा कर रहा हूं, शरीयत का मसला, मैं साफ लफ्जों में नहीं बोल सकता। हुआ ना आखिर के एक बजरा, तमबुजे बहरे हू में उबरा, दना की गोदी में उनको लेकर, फना के लंगर उठा दिए थे। अल्लाह ने उनको अपनी आगोश में ले लिया, आगोश से मुराद रहमत, ऐसा लिया ऐसा, क्योंकि वहीं से निकले थे ना, अल्लाह ने अपने नूर से ही बनाया था ना। दना की गोदी में उनको लेकर, फना के लंगर उठा दिए थे। हिजाब उठने में लाखों पर्दे, हर एक पर्दे में लाखों जलवे, अजब घड़ी थी के वसलो फुरकत, जन्म के बिछड़े गले मिले थे। अल्लाह ये
ये बसलो फुरकत है एक दूसरे की जिद, उस दिन वो भी मिल गए। अजब घड़ी थी के बसलो फुरकत, जन्म के बिछड़े गले मिले थे, मुही तो मरकज में फर्क मुश्किल, रहे ना फासिल खुतूत वासिल। प्रकार की नोक लगा के दायरा बनाते हो, हर तरफ से फासला एक जैसा होता है ना, दायरे में जिस तरफ से भी नापोगे मरकज तक फासला, वो अगर फासला खत्म हो जाए तो वो फासला। मुही तो मरकज में फर्क मुश्किल, रहे ना फासिल खुतूत वासिल, कमाने हैरत में सर झुकाए, अजीब चक्कर में दायरे थे। वहां सारे कानून ही पलट गए, वहां सारे कानून ही पलट गए। हुआ क्या, कमाने इमका के झूठे नुक्तों, तुम अव्वल आखिर के फेर में हो। आपने एक नुक्ता लगाया और दायरा शुरू किया, अभी इतना सा दायरा बनाया तो वो जो पहला पॉइंट था वो पहला नुक्ता, और ये दूसरा, और मैंने किया आधा हो गया, तो अब ये दूसरा नुक्ता हो गया, वो पहला खत्म हो गया। अब और जब मैंने पूरा दायरा बना दिया, नुक्ता किधर गया, बता सकोगे कहां से शुरू हुआ? पूछ रहा हूं, जब दायरा बन जाए पता चलेगा कहां से शुरू हुआ। कमाने इमका के झूठे नुक्तों, तुम अव्वल आखिर के फेर में हो, मुहीत की चाल से तो पूछो, किधर से आए किधर। और आला हजरत झूम के कहते हैं, वही है अव्वल, वही है आखिर, वही है बातिन, वही है जाहिर, वही है अव्वल, वही है आखिर, वही है बातिन, वही है जाहिर, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे, उसी के जलवे उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे। फकान अकाब कौसैनी औ अदना, पस हो गए दो कमानों की मकदार, बल्कि और ज्यादा करीब। कुरान उतरा अरब के मुहावरे के मुताबिक, दो सरदार जब सुलह करते थे तो कमाने मिलाते थे, आधी कमान एक कमान इसके पास उसके पास, आधा दायरा, दोनों मिला के क्या बन जाता था, दायरा। तो वो दोनों हाथ दोनों तरफ से पकड़ के दायरा बना लेते थे और कहते थे कि जो दायरे के अंदर है वो बाहर नहीं, जो बाहर है वो अंदर नहीं, जो तेरा है वो मेरा है, जो मेरा है वो, जो तेरा नहीं वो मेरा नहीं, जो मेरा नहीं वो तेरा नहीं। ये मुआयदा होता था बिला तशबीह, अल्लाह और हबीब के दरमियान फैसला हो गया, महबूब जो तेरा है वो मेरा, जो मेरा है वो तेरा है, जो तेरा नहीं वो मेरा नहीं, जो मेरा नहीं वो तेरा। ये कुर्ब अल्लाह की अता के मुताबिक, अल्लाह का जिस्म जिस्मानियात से वो पाक, सर की आंखों से बेहिजाब रब को देखा, देखा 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 देखा। ये मैंने अपने इमाम की नकल की है, उनको किसी ने पूछा ना कि अल्लाह को देखा, तो वो कहते रहे यहां तक जब तक सांस नहीं टूटा, यही कहते रहे, देखा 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 देखा। कोई शोभा, जन्नती जन्नत में जाएंगे, बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद, जन्नती जन्नत में जाएंगे, अल्लाह जन्नतियों से फरमाएगा खुश हो, कहेंगे बड़े खुश हैं, अल्लाह फरमाएगा तुम्हें और खुश करता हूं, अल्लाह अपना दीदार कराएगा,
बुखारी शरीफ में, जिस तरह चौदहवीं के चांद को देखते हो इस तरह सारे जन्नती अल्लाह को देखेंगे और उन्हें शक नहीं होगा। तो जन्नती जब जन्नत में जाएंगे तब देखेंगे जिसको अल्लाह ने जन्नत का मालिक बना दिया, बुला लिया, महबूब आजा मुझे देख ले, आजा मुझे, आजा मुझे देख ले। हुजूर ने अल्लाह की बारगाह में अल्लाह का दीदार किया, अल्लाह का, अल्लाह का, अल्लाह ने फरमाया महबूब दोस्त दोस्त के पास आता है, कोई तोहफा लेके आता है, क्या लेके आए हो? हुजूर ने कहा अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, या अल्लाह मेरी तमाम आजजी बंदगी इबादत सब तेरी बारगाह में पेश और नजर, आजजी और बंदगी पेश की। अल्लाह ने इनाम में फरमाया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुह, सलाम हो आप पर ए गैब की खबरें देने वाले, अल्लाह की रहमतें और बरकतें। इधर से थी नजरे शाह नमाजें, उधर से इनाम खुसरवी में, सलाम और रहमत के हार गुंद कर गुलूए पुरनूर में पड़े थे। अल्लाह ने जवाब में सलाम और रहमतें बरकतें, मेरे आका ने फरमाया अस्सलामु अलैना, अस्सलामु अलैना, जितने बैठे हो कुछ लेना है तो बोलो अस्सलामु अलैना। हुजूर ने ये नहीं कहा अस्सलामु अलैया, ना, या अल्लाह तेरा सलाम मुझे अकेले पर, नहीं, अलैना, हम सारे गुलामों को साथ शामिल किया, या अल्लाह तेरा सलाम हम सब पर, वो आका काबा कौसैन की मंजिलों में हमें नहीं भूला। हम उनका मीलाद मनाएं या ना मनाएं, हम उनका नाम चूमें या ना चूमें, रोकने वालों शर्म करो, हया करो, और जिसकी बरकत से सब कुछ मिला वो आका वहां जाके भी नहीं भूल रहा, तो उन पर करोड़ों दुरूद, उन पर करोड़ों सलाम। समझ आई? फरमाया या अल्लाह तेरा सलाम मुझे अकेले पर नहीं, हम। अल्लाह ने फरमाया महबूब अगर सब पर सलाम लेना है तो फिर तोहफा दे रहा हूं नमाज का, अस्सलामु अलैना वाला इबादिल्लाहिस सालिह, और तेरे नेक बंदों पर। आप कभी फ्रूट लेने जाते हो ना, फल लेने जाते हो, फल वाला अच्छे अच्छे ऊपर सजा देता है और बाकी नीचे जो ढेरी में सब मिक्स होता है, बड़े छोटे दाग लगे हुए, बगैर दाग लगे हुए, हैं ढेरी में, पेटी बंद। हुजूर ने क्या फरमाया अल्लाह की बारगाह में, या अल्लाह उम्मत की पेटी खुलने नहीं देनी। वो जो खास बंदे हैं उनके लिए तो खास तौर पर कह दिया ना, जितने भी हैं इबादिल्लाहि सालिहीन, बाकी गुलाम मेरे हैं, मैंने पेटी नहीं खुलने देनी, साथ लेके जाना। कितने करीम आका है, कितने रहीम आका है। अल्लाह ने फरमाया महबूब उनसे कौन नमाज पढ़े, कितनी जी, 50। तीन चार चीज़ें अल्लाह ने बगैर वास्ते के दी, जिब्रील लाते थे ना वही, ये जो सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें हैं ये उस वक़्त डायरेक्ट, जिब्रील भी वास्ता नहीं है, और नमाजों का तोहफा। उसके बाद हुजूर ने जो मांगा, अल्लाह फरमाता मांगो क्या मांगे, हुजूर ने क्या मांगा, शाह ने अर्ज की उम्मत गुनाहगार है, बख्श दे मेरे मौला तू गफ्फार है, तुझको आसान है नहीं दुश्वार है, नहीं दुश्वार यानी तेरे लिए मुश्किल नहीं, फिक्र रोजे जजाज की रात है, हक ने फरमाया ऐ मेरे प्यारे नबी तू मेरा चांद है और तारे नबी, ऐसे घबरा न ऐ माह पारे नबी, इतनी जल्दी ही क्या आज की रात है, लुत्फ जब है के देखेंगे सारे नबी,
तेरी उम्मत पे बरसेगी रहमत मेरी, बख्श दूंगा कयामत में उम्मत तेरी, तुझसे वादा मेरा जिकी रात। तुझसे वादा मेरा, अल्लाह ने वादा फरमाया लेकिन मुफसरीन फरमाते हैं उसमें शर्त रखी, लेकिन कहा बख्शूंगा। बस जब रब ने कह दिया बख्शूंगा, हबीब ने मांगा इंशाल्लाह बख्शे जाएंगे, मगर कब? जब सुन्नी रहेंगे, जब बंदे दे पुत्र बनेंगे। गलत हरकतें करके नहीं हो सकता, नबी के वफादार रहना है, नबी के दीन का हमें सिपाही बनना है, नबी की इज्जत का सिपाही बनना है, गैरों से सुलह करनी है, पाकिस्तान की तामीर करनी है, उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद करना है, नबी के सच्चे गुलाम तो इंशाल्लाह जन्नत। हुजूर आए, बहुत कुछ छोड़ रहा हूँ, बहुत कुछ छोड़ रहा हूँ, 3 घंटे हो गए, सुबह जुम्मा भी है, इतनी जान भी नहीं है, बस ये उनकी बरकत है बयान कर रहा हूँ। हुजूर आए, छठे आसमान पे हजरत मूसा हाथ रोक के, हुजूर रुकिए, और क्या बातें हुई अल्लाह की हबीब की, उसमें क्या क्या था, मैंने बहुत कुछ छोड़ दिया अभी। हुजूर अल्लाह ने आपकी उम्मत पर कुछ फर्ज किया? हाँ मूसा। क्या? 50 नमाजें हैं। 50? हुजूर मेरी उम्मत पे 2 फर्ज थी, 2 नहीं पढ़ते थे। 50 तो बहुत ज्यादा है, 50 तो जाइए अल्लाह के पास, जाइए जाके कम करवाइए, जाइए जाके। सलाम मूसा अलैहि सलाम, कितना प्यारा अकीदा है आपका कि ये जा सकते हैं और कम भी करवा सकते हैं, नबी का अकीदा है ये, जा सकते हैं और कम। हुजूर गए, उम्मत का ख्याल है, या अल्लाह 50 ज्यादा है, मुस्लिम शरीफ की हदीस, फरमाया 5 कम कर देते हैं। हुजूर वापस, मूसा अलैहि सलाम ने फिर रोक ली, 45 भी नहीं पड़ी जाएंगी, फिर जाएं। बुखारी में 10-10 की रिवायत, मुस्लिम में 5-5 की रिवायत, नहीं पड़ी जाएंगी, फिर जाइए। हुजूर जाते रहे, मूसा अलैहि सलाम भेजते रहे, 45 मुआफ हो गई, 45 ऊंची कहिएगा, कितनी रह गई? मूसा अलैहि सलाम ने कहा फिर जाइए। हुजूर ने फरमाया अब मुझे रब से शर्म आती है, जो मेरे गुलाम हैं वो पढ़ेंगे, जो मेरे गुलाम हैं वो पढ़ेंगे। आप तो सोचते होंगे जहां 9 फेरे लगाए थे एक और लगा लेते। कुरान कहता है ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह की बात बदलती। 50 फर्ज हो गई, हुजूर फरमाते हैं मूसा अल्लाह ने फर्ज कर दी, अब तो कुछ नहीं हो सकता, जाइए जाके कम करवाइए। हबीब का इख्तियार, हबीब की अल्लाह की बारगाह में शान मालूम हुई, अल्लाह ने फरमाया महबूब हमारी बात बदलती नहीं, हमने 50 का रहेंगी 50, उम्मत से कहो पढ़े 5 सवा 50 का देंगे, लिखेंगे 50, वो पूरे दिन की रकतें बन गई 50। पढ़नी चाहिए या नहीं? बाकी सारे अहकाम जमीन पर, ये अर्श पर बुला कर दिया खास तोहफा। अब ना लें तो फिर हम बताएं कोई रहमत पा सकते ऊंची? अल्लाह ने फरमाया जाओ। हुजूर कहाँ जाऊँ या अल्लाह, तेरा दीदार छोड़ के जाऊँ? मैं नहीं जाता। जाओ, मर रिसालत के फराइज अंजाम देने हैं, वादा हुआ जिस तरह अब देख रहे हैं 5 वक्त देखेंगे। हक ने फरमाया जलवे मेरे देख ले, मैं तुझे देख लूँ तू मुझे देख ले, फिर जो तुझे देख ले वो मुझे देख ले, देखने का मजा आज की रात है। सवाल पैदा होता है मूसा अलैहि सलाम ने क्यों रोका? उनसे पहले 7वें आसमान पे हजरत इब्राहिम थे,
हम उनकी मिल्लत हैं। उन्होंने क्यों नहीं रोका? छठे आसमान पे हजरत मूसा ने क्यों रोका? उलमा खास सूफिया फरमाते हैं, असल में हजरत मूसा ने सवाल किया था, या अल्लाह तुझे देखना चाहता हूँ। जवाब मिला था तुम नहीं देख सकते, तो उन्होंने अर्ज की, मौला तुझे नहीं देख सकता, उसे देख लूं जो तुझे देख के आ रहा है, वो आंखें देख लूं जो तुझे देख के आ रही हैं। तो या अल्लाह वो तो बुराक पे गुजर जाएंगे, मैं कैसे देखूंगा? अल्लाह ने फरमाया मैं 50 फर्ज करके भेजता हूं, रोक लेना। हैं मूसा अलैहि सलाम पीछे से क्या ताज्जुब, या अल्लाह इकट्ठी 45 माफ ना करना, थोड़ी थोड़ी करके माफ करना, तेरा हबीब बार बार तुझे देखे, मैं बार बार इसे देखूं। ओ जिन्ना किया ने दिल बर डिठा, पंजाबी है, ठेठ पंजाबी, जिन्ना किया ने दिल बर डिठा, असी ओ अखियां तक लईया, ओ तू मिलियो ते साजन मिलिया, हुन आसा लग पईया। हम जाते हैं हाजियों को देखने, काबा नहीं देखा, मदीना नहीं देखा, वो आंखें देख ले जो काबा मदीना देख के आ रही हैं। मूसा अलैहि सलाम का नसीब उसको देख रहे हैं जो रब को देख के आ रहा। हुजूर वापस तशरीफ लाए, वही घड़ी थी वही साथ। साइंस वाले पढ़ाते हमें, साइंस वाले, जनरल साइंस, मैं प्राइमरी स्कूल में ये बात पढ़ी थी कि इंसान जब कोई चीज़ देखता है उसकी आँख से नूर निकलता है। क्या निकलता है? उस चीज़ को जाकर टकराता है और फिर वापस उसकी आँख में आता है, तब उसको वो चीज़ नजर आती है। और वो भी 8 मिनट पहले की तस्वीर होती है, जिस तरह सूरज के बारे में कहा, मैंने बाहर निकल के सूरज को देखा, सेकंड नहीं लगा सूरज सामने। दोपहर के वक्त आप निकले तो सूरज सामने। अब साइंस के मुताबिक मेरी आंख से नूर निकला, साइंस वाले कहते हैं 93 मिलियन माइल फार, 93 करोड़ मिलियन, 93 मिलियन हो गया, 9 करोड़ 30 लाख, 9 करोड़ 30 लाख मील के फासले पर मेरी आंख से नूर निकल कर गया। सूरज 9 करोड़ 30 लाख मील दूर है, उससे टकरा के 9 करोड़ 30 मील वापस आया, 30 लाख मील, तो 18 करोड़ 60 लाख मील मेरी आंख के नूर ने आने जाने का सफर किया, सेकेंड भी नहीं लगा। ये साइंस कहती है जब मेरी आंख के नूर की इतनी रफ्तार है, जिसको अल्लाह ने अपने नूर से बनाया उसकी रफ्तार कितनी होगी। समझ आई? खुदा की रहमत के चांद हक के करोड़ों मंजिल का सफर करके, खुदा की कुदरत के चांद हक के करोड़ों मंजिल में जलवा करके, अभी न तारों की छांव बदली के नूर के तड़के आ लिए थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, आला हजरत ने पता नहीं 63, 64 कितने शेर हैं, आखिरी शेर में एक अर्ज करते हैं, वो हम सब भी करते हैं। नबी रहमत शफीए उम्मत, रजा पे लिल्ला हो इनायत। अब अपनी नीयत से, ये तो आला हजरत का हो गया, नबी रहमत शफीए उम्मत, खुदा रा हम सब पे हो इनायत, हमें भी उन खलातों से हिस्सा जो खास रहमत के वहां बटे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब का दीदार किया, अल्लाह से बेपर्दा ज़ियारत करके कलाम किया और बहुत तोहफे लिए लाए। ये नबी पाक का खास मोजज़ा क्या है? खास
हुजूर ने आके सुनाया, कई जो नए नए थे कई फिर गए कि नहीं जी नहीं हो सकता। बाद में उनको यकीन, हज़रत अबू बकर वो हैं। अबू जाल ने कहा तुम्हारे यार कह रहे हैं वो रातों रात आसमानों से भी होके आ गए, तो उन्होंने कहा मेरे यार ने कहा है तो सच कहा है। लकब मिला आसमानों से अस्सिद्दीक, तो जिसको कुछ लेना हो वो मानता है, जो इनकार करता है उसके पल्ले कुछ आता। नबी की शान के बारे में कह रहा हूँ, हर चीज़ के बारे में नहीं, जो नबी की शान ना माने फिर उसके पल्ले कुछ रहता, उसको कुछ मिलता नहीं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, नबी पाक वहाँ गए जहाँ वहाँ कहाँ ही ख़त्म हो गया है। कोई ऊँचा जाता ना, अच्छा जी अभी पहला आसमान है, फिर दूसरा आसमान, फिर तीसरा आसमान, कहीं तो रुकेंगे। आला हजरत क्या कहते हैं, अर्श की अक्ल दंग है चरख में आसमान है। अर्श की अक्ल हैरान और चकरा रहा है आसमान, इतना ऊपर और ऊपर और ऊपर, कोई हद है उनके उरूज की, कहां तक जाएंगे हैं अभी सिदरा, और आगे और आगे। अर्श की अक्ल दंग है चरख में आसमान है, जाने मुराद अब किधर आए तेरा मकान है। इतना जा रहे, जाते ही जा रहे, जाते ही जा रहे, कायनात खत्म हो गई, मेरे आका की बुलंदी खत्म नहीं हुई। अल्लाह ने उनको इतना बुलंद किया कि सारी कायनात को उनके कदमों के नीचे कर दिया। आला हजरत के शेर पे बात खत्म करूं, फरमाते हैं सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे। ओ जी मेरा मकान बहुत ऊंचा है, मेरा ओहदा बहुत ऊंचा है, मेरा दर्जा बहुत ऊंचा है, मेरा फला बहुत ऊंचा है, जिसको मर्जी ऊंचा समझ लो, सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी है, उस ऊंचे से ऊंचा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला अपने हबीब पाक के सदके हमें पक्का नमाजी बना दे, मस्जिद अक्सा मुसलमानों को फिर अता हो जाए, उम्मत मुस्लिमा पर करम हो जाए, और ये सारी वबाएं कोरोना समेत और इनको फैलाने वालों समेत ख़त्म हो जाए। गुफ्तगू में मुझसे कोई गलती हुई हो अल्लाह की बारगाह में तौबा करता हूँ, इरादा नहीं था, 3 घंटे से ज़्यादा हो गया, उसके बाद 2 दिन तक आंतें पकड़ के बैठना पड़ता है। दुआ करें अल्लाह ताला हुजूर के ज़िक्र के लिए हिम्मत सलामत रखे, कुव्वत बाकी रखे, मैं सो जाऊँ या मुस्तफा कहते के खुले आँख सल्ले अला के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंशाल्लाह बाकी ज़रूरी कोई बातें हुई सुबह जुम्मे में होंगी, मैं दरमियान में भी कह गया हूँ, मुख्तसरन कह रहा हूँ। 8 मार्च को औरत मार्च के नाम से 2-3 बरस से जो खुराफात हो रही हैं मुल्क में, ये किराए के टट्टू हैं, इनको बकायदा बाहर से पैसा मिलता है, ये वो हैं शायद अल्लाह माफ़ करे, ये इज़्ज़त वालों की औलादें नहीं। इन्होंने जो हरकतें की इस्लामी जमहूरिया में, जो कुछ कहा उस पर हुकूमत को नोटिस लेना चाहिए, ये बेगैरती बर्दाश्त नहीं हो सकती, ये आग लग गई तो घर घर लगेगी, अल्लाह भी सुन ले, रसूल भी सुन ले, आज़ादी। अब कहते हैं ये लफ्ज़ नहीं कहे, तो हमारे पास पहली रिकॉर्डिंग मौजूद है, उसमें ये लफ्ज़ कहे हुए हैं साहब, और नबी की गुस्ताखी, हज़रत आयशा की गुस्ताखी, निकाह के बारे में गलत बातें, दीन के मर्दों मर्दों की शादी होनी चाहिए, औरतों औरतों की होनी, ये इस्लामी जमहूरिया में ये बातें बर्दाश्त की जा सकती हैं?
तो हम हुकूमत से कहते हैं पाकिस्तान के आईन के मुताबिक, शरीयत लॉ के मुताबिक इस पे नोटिस ले और फौरन कार्रवाई करे और ऐसी चीज़ों का सद्देबा, और जिन्होंने ये करवाए मुजाहरे उनके ख़िलाफ़ पूरी कार्रवाई होनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको माफ़ करे। कोरोना से भी इन्होंने कुछ नहीं सीखा, कोई सबक नहीं लिया इन्होंने कोरोना से। ये कोरोना की वबा ने अच्छे अच्छों को सीधा किया, मगर ये सीधे होने वाले नहीं। अल्लाह ताला इनको हिदायत दे, और अगर ये सरकश हैं तो अल्लाह इनको हमेशा के लिए दूर फरमाए। मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, आज की रात जिससे इबादत हो सके, नमाज तस्बीह पढ़ सके, कसरत से इस्तिग़फ़ार कर सके और सुबह जो रोज़ा रख सकें। कुछ लोग कहते हैं कि जी जुम्मे का अकेला रोज़ा नहीं, कोई मुबारक दिन आए तो अकेला रोज़ा रखने में भी कोई कराहत नहीं है, आप अकेला रोज़ा भी जुम्मे का रख सकते हैं, क्योंकि इसके 27 रजब के भी बड़े फ़ज़ाइल, और इत्तफाक़ से आज शब मेराज भी और शब जुम्मा भी और कल जुम्मा, तो हो सके तो रोज़ा रखें। अल्लाह ताला हम सब के हक़ में खैर फरमाए। ये दुआओं के लिए हैं, मुख्तलिफ लोगों ने दुआओं के लिए कहा है। ये क्या है जी? ये उनको क्या है, उनका कहना बाद में मुझसे बात करें। ये बाकी अगर कोई और ज़रूरी बात हुई तो इंशाल्लाह, जिन्होंने कोई और दुआ के लिए कहा मैं सबके लिए दुआ कर दूंगा। अदब से खड़े होकर सलातो सलाम, फिर दुआएं। Yeah।
हज़रत मूसा का शेर पढ़ना था बेटा, पहले पढ़ते हैं उस पाक से नबियों का जिक्र पहले होता है। ये हाँ जी शुरू करते हैं। एक भाई की तरफ से आपके लिए तबर्रुक का एहतमाम उन्होंने किया, अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए। आप भी दुआ कीजिएगा सब हज़रात तक ये पहुँचेगा, एक ही बार तकसीम होगा। अभी जिसको ना मिले वो फौरन इशारा करके ले ले, ये आगे से शुरू किया करो, अगले रह जाते हैं। फिर पीछे वाली लाइन से शुरू हुए, आगे वाली लाइन से शुरू हो, ये पहले लाइन से शुरू, हाँ इस तरह। तो सब अभी ले लें, बाद में कोई ना कहे कि मुझे नहीं मिला, आप तक सब तक पहुँचेगा। इस दौरान दुआ होती रहेगी, ये आपको पहुँचाएँगे, अल्लाह ताला खैर फरमाए। बाकी ये जिस जिस ने भी दुआ के लिए कहा है सबके हक़ में इंशाल्लाह, मैं सबके नाम तो नहीं ले सकूँगा लेकिन सबके लिए दुआ होगी इंशाल्लाह। आमीन आमीन। या अरहमर राहिमीन, या अल्लाहु या रहमानु या रहीम, या रहमान अद्दुनिया वल आखिरती व रहीमहुमा। अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लम बारिक अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी। या अल्लाह करीम, या अल्लाह करीम, या अरहमर राहिमीन, इस महफिल को कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, तेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज शरीफ की खुशी में महफिल सजाई, 27वीं शब में सजाई, शब जुम्मा में सजाई, जितने लोग दूर व करीब से आए, जो हदीया पेश किया गया, जो कलाम पढ़ा सुना गया, जो बयान हुआ, इलाही अपनी बारगाह में कबूल फरमा। कोई गलती हो गई हो अपने फजल से मुआफ़ फरमा। इस सब का बेहतरीन और बेपनाह अजर व सवाब अता फरमा। या अल्लाह करीम, हम सब की तरफ से ये सवाब हदीयतन तोहफ़तन हुज़ूर नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचा। इलाही उनकी बरकत से इसका सवाब तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन, आबाओ अजदाद, अज़वाज मुतहरात, आले बैत अतहार, साहबा कराम, शुहदाए इस्लाम, औलिया इज़ाम, जमी मोमिनीन मोमिनात, मुस्लिमीन मुस्लिमात, सबकी अरवाह को पहुँचा। इस महीने में जो मुक़द्दस हस्तियाँ विसाल फरमा गईं उनको पहुँचा। हज़रत सैयदना गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला की रूह पुर फ़ुतूह को पहुँचा। औलिया शरकूर, औलिया करमावाला हज़रत क़ुतुब मदीना मौलाना ज़ियाउद्दीन अल-क़ादरी, इमाम अहले सुन्नत अल्लामा काज़मी, हज़रत महबूब रहमानी, हज़रत शेख़ुल इस्लाम मौलाना ग़ुलाम अली साहब, हज़रत ख़तीब आज़म हज़रत मौलाना मोहम्मद शफी साहब उकाड़वी, मेरी वालदा मोहतरमा रमशीरा की रूह को इसका सवाब पहुँचा। हज़रत मौलाना ग़ुलाम अली साहब क़िबला की बेटी इंतकाल कर गए, उनकी रूह को भी इसका सवाब पहुँचा। हम सब के रिश्तेदारों दोस्तों अजीज़ों में जितने ईमान के साथ चले गए उनकी रूह को इसका सवाब पहुँचा। या अल्लाह करीम, हम सब की बख्शिश फरमा दे। या अल्लाह करीम, हम सब की बख्शिश फरमा दे। या गफूर और रहीम, हम सब की बख्शिश फरमा दे। इलाही, हम सबको पक्का नमाजी बना दे। या अल्लाह करीम, मस्जिदें आबाद रखने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह करीम, हम सब के गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या अल्लाह करीम, बीमारों को शिफा अता फरमा। इलाही, नबी पाक की मेराज का सदका हम सब की बीमारियां दूर फरमा दे। वालिदैन में, बहनों भाइयों में, दोस्तों अजीज़ों में, रिश्तेदारों में, मुसलमानों में जितने बीमार हैं मौला शिफा दे दे। जिनके लिए ख़ास तौर पर कहा गया उनको भी शिफा दे दे। जो रूठे हुए हैं उनको इलाही मोहब्बत और इत्तेफाक की नेमत अता कर दे। इलाही, हम सबको सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह करीम, मदीना पाक की हाज़िरी नसीब फरमा। इलाही, बैतुल्ला शरीफ का तवाफ़ नसीब फरमा। या अल्लाह करीम, इस कोरोना की वबा को हमेशा के लिए ख़त्म कर दे। जिन्होंने फैलाई उनको भी ख़त्म कर दे। मौला करीम, हमें खैर के साथ रमदान अता फरमा।
इलाही वो बेहया औरतें जिन्होंने दीन का मजाक उड़ाया, इलाही उनको हिदायत अता फरमा। अगर सरकश हैं तो मौला करीम उनको तबाह फरमा दे, दूसरों के लिए निशाने इबरत बना दे। या अल्लाह करीम हमारे वतन की हिफाजत फरमा, अंदरूनी बैरूनी दुश्मनों से, साजिशों से, शरीरों से इसे महफूज फरमा। हम सबको जवाल नेमत से, आजाब से, इताब से, आफात बलियात से महफूज फरमा। इलाहल आलमीन कुरान से महब्बत अता फरमा। हम सबको ख़ास तौर पर ख़वातीन को शर्म व हया अता फरमा। या अल्लाह करीम सैयदा पाक की रिदा का सदका हमारी ख़वातीन को शर्म व हया अता फरमा। या अल्लाह करीम जितने लोगों ने दुनिया भर से दुआओं के लिए कहा सबकी जायज़ मुरादें पूरी फरमा। बड़ी बहन बीमार है, इलाही उनको सेहत अता फरमा। बहनों में, भाइयों में और भी जो बीमार हैं, परेशान हैं, सबकी बीमारी परेशानी दूर फरमा। दुनिया भर में जितने लोग वाबस्तगान हैं, बहुत ज़्यादा टेलीफोन के ज़रिए पैगामात देते हैं, मौला करीम सबके हक में खैर फरमा दे। दुनिया भर में जितने वाबस्तगान हैं, अकीदत मोहब्बत रखते हैं, सबकी खैर फरमा दे, सबकी खैर फरमा दे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत अता फरमा, इलाही उनकी शफ़ात अता फरमा, इलाही उनकी महब्बत अता फरमा। या अल्लाह करीम जिन दोस्तों ने तबर्रुक में हिस्सा लिया, जिन्होंने बांटा खिदमत की, सबको अजर अता फरमा। जिन लोगों ने दुनिया भर में वाले साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह का उर्स शरीफ अकीदत मोहब्बत से मनाया, सबको जजाए खैर अता फरमा। या अल्लाह करीम सबके सदक़े मेरे हक में भी खैर फरमा, खैर फरमा, खैर फरमा। बिबारकतीन अल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन्नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। या अल्लाह करीम जिस जिस का हम पर हक़ है उसमें जो कोताही हुई मुआफ़ फरमा दे, सबके हक में खैर फरमा दे। विबारकतीन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन्नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बिहक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।